السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افترت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد و ثنا تعریف و توصیف اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جس کے فضل و احسان سے آج کی قرآن کی تفسیر کی اس بابرکت مجلس میں ہم جمع ہوئے ہیں. اللہ سب کو یہاں جمع ہونے کی ہمارے اس عمل کو اللہ رب العالمین قبولیت کے شرط سے نوازے. اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن پڑھنے والا, قرآن سمجھنے والا, قرآن میں تدبر کرنے والا, قرآن پر عمل کرنے والا, قرآن کی دعوت دینے والا اور قرآن سے اپنے مسائل کا حل کرنے والا بنائے. اللہ تعالیٰ قرآن کو ہمارے دل کا نور, ہماری آنکھوں کا سکون, ہماری سینوں کی ٹھنڈک بنا دے, ہماری غموں, ہماری پریشانیوں کا علاج اللہ تعالیٰ قرآن کو بنا دے. سورہ بقرہ کی تفسیر کا سلسلہ ہمارا جاری ہے اور پچھلی آیت میں بھی طلاق سے متعلق کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے رکھی گئی تھیں اور میں نے یہ کوشش کی تھی کہ اختصار کے ساتھ طلاق کا صحیح طریقہ سنت میں کیا ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیا جائے. اور اس میں میں نے یہ بات رکھی تھی کہ ہمارے معاشرے میں غلط طلاق بہت سارے رشتوں کے خراب ہونے کی وجہ ہے. لوگوں کو اگر طلاق دینے کا صحیح طریقہ پتا ہو تو بہت سارے مسائل میں طلاق واقع ہی نہ ہو. تو میں نے بتایا تھا بنیادی طور پہ کہ طلاق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ایک وقت متعین کیا ہے اور وہ وقت یہ ہے کہ طلاق ہمیشہ نہیں دی جا سکتی, اس کا ایک خاص وقت ہے. اور وہ خاص وقت ہے ایسے وقت میں عورت کو طلاق دینا جب وہ ناپاک نہ ہو اور وہ ایسے طہر میں نہ ہو جس میں آپ نے ہم بستری کر لی, ایسی پاکی میں نہ ہو جس میں اس نے ہم بستری کر لی ہوئی ہے. تو پہلی بات تو یہ کہ اگر ایسے وقت میں آپ طلاق نہ دیں جس میں آپ نے ہم بستری کر لی, دوسرا یہ حالت ہے اس میں طلاق نہ دیں. دو وقت ان میں طلاق دے سکتے ہیں, وہ دو وقت کون کون سے ہیں؟ ایسی پاکی جس میں آپ نے ہم بستری نہیں کی ہے اس میں آپ طلاق دے سکتے ہیں, اور عورت پریگنینٹ ہو, حاملہ ہو تو اس کو طلاق دے سکتے ہیں. پھر متعلقہ عورت کی الگ الگ جو عدتیں ہوتی ہیں وہ بھی پچھلے درس میں آپ لوگوں کے سامنے بتا دی گئی تھیں کہ کون سی طلاق میں عورت کو کتنی دن کی عدت گزارنی ہے. بنیادی طور پہ طلاق اگر رجعی ہے تو اس کو تین حیض کی عدت گزارنی ہے, یعنی تین حیض عدت کا مطلب یہ ہوتا ہے وہ پیریڈ جس میں آدمی اپنی بیوی کے اس نے طلاق دیا اس سے وہ رجوع کر سکتا ہے, اس کو ریووک کر سکتا ہے اپنے طلاق کو. تو اور اگر وہ اس میں ریووک کر لیتا ہے تو اس کو نئے سرے سے نکاح کی ضرورت نہیں ہے. اور وہ جب اگر طلاق میں رجوع کرتا ہے عدت کے درمیان میں تو بیوی کا راضی ہونا ضروری نہیں ہے. اور اگر عدت ختم ہو گئی اس کے بعد وہ رجوع کر رہا ہے تو اس کا رجوع کا اختیار ختم ہو جاتا ہے, البتہ نئے سرے سے نکاح کر سکتا ہے اور ایسا صرف دو طلاق میں وہ کر سکتا ہے, تیسری طلاق کے بعد یہ چانس اس کا ختم ہو جاتا ہے. اور اس آیت میں اسی کے متعلق گفتگو کی گئی ہے. پہلے آیت کا ایک سادہ سا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. اب طلاق و مرتان, اللہ نے فرمایا طلاق دو مرتبہ میں ہے, فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ. تو یا تو اچھے طریقے سے معروف طریقے سے رکھنا ہے امساک, امسک یمسکو امساک, امساک کا مطلب ہوتا ہے ٹھہرانا, روکنا. تو یا تو اچھے طریقے سے روک کر کے رکھنا ہے اپنے پاس, ٹھہرانا ہے اپنے پاس رکھنا ہے, او تصریحہم بإحسان, یا نیکی کر کے احسان کے ساتھ چھوڑ دینا ہے. صرح یصرح سے تصریح کا مطلب ہوتا ہے آزاد کر دینا, چھوڑ دینا. ولا یحل لکم ان تاخذوا مما آتیتموهن شیئا, اور تمہارے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ تم نے جو کچھ ان کو دیا ہے وہ ان سے واپس لو, یعنی بنیادی طور پہ مہر جو دیا ہے وہ اس سے واپس نہیں لے سکتے اگر تم نے خود طلاق دیا تو. الا ان یخاف اللہ یقیم حدود اللہ, ہاں لیکن ایک صورت ہے جس میں تم ان کو دیا گیا مہر لے سکتے ہو, وہ کون سی صورت ہے؟ الا سوائے اس کے ان یخافا, کہ وہ دونوں ڈر رہے ہوں, میاں بیوی دونوں کو اس بات کا خوف ہو, اللہ یقیما حدود اللہ, کہ وہ دونوں اللہ تعالیٰ کی حدوں کو قائم نہیں کر سکیں گے, قائم نہیں رکھ سکیں گے, یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے کے تئیں جو حقوق رکھے ہیں وہ ادا نہیں کر پائیں گے, اپنی ذمہ داریوں سے عہدہ برا نہیں ہو پائیں گے. تو اگر اس بات کا خوف ہے کہ اللہ کی حدوں کو پامال کیا جائے گا, شوہر بیوی کا اپنی ادا, بیوی جو ہے وہ شوہر کا قدا نہیں کر پائے گی, فَإِنْ خِفْتُمْ, تو اگر تم کو خوف ہو اللہ یقیم حدود اللہ, کہ یہ دونوں میاں بیوی, یاد رکھیں خفتم جمع کا صیغہ ہے اور یہاں پہ یقیمہ تثنیہ کا صیغہ ہے, فَإِنْ خِفْتُمْ, پھر اگر تم کو اس بات کا خوف ہو
अल्लाह युकीमा हुदूद अल्लाह कि वो अल्लाह ताला की हदों को कायम नहीं रख सकेंगे, फला जुनाह अलैहि मा तो उन दोनों पर कोई गुनाह नहीं है, कोई पकड़ नहीं है अगर वो दोनों फी मफाला जुनाह अलैहि मा फी मफ्तदत भी कि वो माल जो औरत फिदिया दे करके खुद को आजादी हासिल कर ले शौहर के लिए उस माल के लेने में कोई गुनाह नहीं है। यानी अगर औरत को इस बात का खौफ है कि उसका शौहर जो अल्लाह ताला की तरफ से उसने उसको निकाह में कबूल किया है, अगर वो अपने शौहर का हक अदा नहीं कर सकती है या उसके साथ किसी वजह से नहीं रहना चाहती है, अल्लाह की हुदूद को पामाल होने का खौफ है, तो वो कुछ फिदिया दे करके आजादी हासिल कर सकती है। तिल का हुदूदुल्लाह ये अल्लाह ताला की हदें हैं, फला तअतदूहा तो इन हदों को मत तोड़ो, वमन यतअद्दा हुदूदल्लाह फउलाइका हुमुल ज़ालिमून तो जो अल्लाह ताला की हदों को तोड़ेगा वो जालिम है। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 229 है। इसमें तलाक और खुला दो चीजों के अहकाम बयान किए गए। अल्लाह ने फरमाया अत्तलाक व मर्रतान, सबसे पहली बात ये गई तलाक दो मरतबा में है। तो ये दो मरतबा तलाक का मतलब क्या होता है? तलाक दो मरतबा है इसका मतलब ये होता है कि वो तलाक जो रजाई तलाक है वो दो मरतबा है। ऐसी तलाक जिसको रिवोक किया जा सकता है, जिससे रुजू किया जा सकता है, ऐसी तलाक इंसान दो मरतबा ही दे सकता है। दो मरतबा तलाक देने के बाद इंसान को ये चांस दिया गया है कि वो अपनी तलाक वापस ले ले। जाहिर सी बात है कि निकाह का रिश्ता बहुत अहम रिश्ता होता है, इससे बहुत सारे लोगों के मफादात जुड़े होते हैं, इससे बच्चों के मफादात जुड़े हैं, दो लोगों की जिंदगी का मसाला है। तो इतना गहरा रिश्ता जिसको कुरान मजीद ने मीसाकन गलीजा कहा है कि एक शदीद गहरा रिश्ता है, इस रिश्ते को आसानी से नहीं टूटना चाहिए। इसको बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए कि बस इंसान को गुस्सा आया और एक मरतबा में ही वो रिश्ते को खत्म कर दे। तो शरीयत ने औरतों के मामले में तो एक अलग मसला रखा है, मर्द के हाथ में तलाक का इख्तियार दिया है, पर इस बात का बहुत इम्कान मौजूद है कि इंसान बाज मरतबा गुस्से में आकर के गलत फैसला कर ले और अपनी बीवी को तलाक दे, या इस बात का भी बहुत इम्कान है कि इंसान किसी के चढ़ावे में आकर के कोई फैसला कर ले, या इस बात का भी कोई इम्कान है कि कोई मसला हो पर मसला इतना बड़ा ना हो जिसकी वजह से तलाक दी जा सकती हो पर आदमी उस मसले को समझ ना पाए। इस बात का बहुत इम्कान है कि इंसान बदगुमानी में तलाक दे रहा हो और बाद में उसको पता चले कि वो जिस मामले को लेकर उसने तलाक दी है उसमें उसका गुमान गलत था। तो बहुत सारे ऐसे मामलात हो सकते हैं जिसमें आदमी गलतफहमी की वजह से या किसी दबाव की वजह से कि कुछ हालात की खराबी की वजह से किसी खारजी या नफसियाती मुश्किल की वजह से वो तलाक दे दे और उसके बाद उसको एहसास हो कि ये तलाक देना गलत था, उसके बाद इसको एहसास हो कि मैं अपनी बीवी को रखना चाहता हूँ उसके दिल से। तो ये रिश्ता क्योंकि इतना गहरा रिश्ता है तो इसको खत्म करने का प्रोसीजर इतना आसान नहीं होना चाहिए और बंदे को एक मरतबा चांस दिया जाना चाहिए कि भाई अगर तुमसे गलती हो गई है तो अपने तलाक से रुजू कर सकते हो। तो अल्लाह ताला क्योंकि इंसान की नफसियात से वाकिफ है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दीन हमारी नफसियात हमारी साइकोलॉजी हमारे सोचने समझने के तरीके से बिल्कुल मुआफिक है, हमारी फितरत के बिल्कुल मुआफिक है, तो हमारी शरीयत ने गरचे की तलाक का ऑप्शन रखा है। इससे पहले मैंने बताया कि वो तलाक का ऑप्शन वैसे तो बहुत सारी जो है वो कार्रवाइयों के बाद आता है, लेकिन उसके बाद भी अगर सारी कार्रवाइयां आदमी ने कर ली, किसी मसले में औरत से गलती हुई, छोटी मोटी गलती थी नजरअंदाज कर दी, कोई बड़ी गलती हुई तो उसको समझाया है, समझा करके नहीं मान रही थी बिस्तर अलग कर दिया, बिस्तर अलग करके नहीं मान रही थी थोड़ी बहुत हल्की मार मार दी, उससे भी मसला हल नहीं हो रहा था, हकम को बिठाया है, उसके घर वालों को अपने घर वालों को बिठा करके बात की है, उससे भी मसला हल नहीं हो रहा है, तो उसने इंतजार किया है, औरत को हैज आया है, उसके बाद वो पाक हो गई है, अब एक तलाक दे दिया है, पर इसके बावजूद भी इस बात का इम्कान है कि ये तलाक से रुजू किया जा सकता है। तो अब ये एक तलाक उसने दे दी, अभी क्या है, रुजू का इख्तियार उसके पास है, अभी ये औरत एक तलाक देने से उसके निकाह से फौरन खारिज नहीं होगी, वो तीन हैज इद्दत में गुजारेगी, घर में रहेगी, अपने शौहर के लिए जेब जीनत करेगी, उसको मनाने की कोशिश करेगी, अगर वो मान जाता है और अपनी तलाक वापस लेता है तो दोबारा दोनों का रिश्ता पहले की तरह बहाल हो जाएगा। लेकिन उसके बाद जो दो लाइफ लाइन थी तलाक की, एक लाइफ लाइन उसकी खत्म हो गई, अब उसके पास रुजू वाली तलाक का सिर्फ एक इख्तियार बाकी बचा है। अगली मरतबा फिर कभी ऐसा मसला आता है और शौहर सारे इकदाम करने के बाद फिर एक मरहला यह आ जाता है कि वो तलाक दे देता है, फिर उसके बाद वो सारा प्रोसीजर है कि वो तीन इद्दत तक के तीन हैज तक की इद्दत गुजारेगी, इस दरमियान में शौहर चाहे तो रुजू कर सकता है या उसके बाद वो निकाह करेगा और इसके बाद वो दोबारा उसकी बीवी जैसी थी वैसी बहाल हो जाएगी। लेकिन अब उसके पास तलाक के जो दो ऑप्शन थे रुजू करने के, वो दोनों ऑप्शन उसके पास खत्म हो चुके हैं, अब वो बिल्कुल इस किनारे पे आ गए हैं कि अगली मरतबा एक भी बार अगर उसकी जबान से तलाक का लफ्ज निकला तो फिर वो उसकी बीवी नहीं रह जाएगी।
तलाक का मामला बहुत हसास मामला है। लोगों को पहले तो ये समझना जरूरी है, खासतौर पे तलाक के फिकही आकाम के साथ साथ जो तलाक के समाजी मसाइल हैं उसमें यह समझाना लोगों को बहुत जरूरी है कि तलाक उस वक्त दी जाती है जब शौहर ने पूरे तौर पे ये तय कर लिया है कि अब उसको बीवी के साथ नहीं रहना है और वो इस रिश्ते को खत्म करना चाहता है। हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये होता है कि बहुत बड़ी तादाद मर्दों की ऐसी है जो तलाक को एक तरह की धमकी समझती है। लोग समझते हैं कि पहली दो तलाकें जो हैं वो एक तरह की धमकी है और फाइनली जब औरत को अलग करना हो तो तीसरी तलाक देना चाहिए, हालांकि बात ऐसी नहीं है। बहुत सारे मसाइल ऐसे आए हमारे पास, मतलब महीने में 2-4-5 मसाइल तलाक के तो आते ही हैं। उसमें ये बात देखने में आई कि आदमी को ये लगता है कि पहली तलाक तो धमकी के लिए होती है, दूसरी तलाक धमकी के लिए होती है और फाइनली जब औरत को अलग करना होता है तो उसको 3 तलाक दी जाती है। मामला ऐसा नहीं। अगर आपको अपनी बीवी को खुद से जुदा करना है और आपने फाइनल फैसला कर लिया है, सारे कार्रवाइयां जो आपकी कर सकते थे आपने कर ली है, इस्लाह की सारी कोशिशें कर ली हैं और वो नाकाम हुई है, और जब फाइनली आपने सोच लिया है कि इस औरत को अपने निकाह में नहीं रखना है, तब आप तलाक देंगे, उससे पहले तलाक नहीं देनी है। लोग ये समझते हैं कि तलाक जो है वो तो धमकी के लिए होती है, तलाक धमकी देने के लिए नहीं होती है, बल्कि उमूमी तौर पे बाज मर्दों का जो मिजाज होता है बात बात पर तलाक की बात करना, तलाक की धमकी देना, शरी तौर पे अखलाकी तौर पे ये बात सही नहीं है, समाजी तौर पे ये बात सही नहीं है। हाँ, यानी ये है कि ठीक है, बाज मर्तब ऐसा होता है कि मसाइल इतने बड़े हो जाते हैं कि आदमी इस मरहले पे पहुंच जाता है कि उसके पास तलाक के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचता, लेकिन छोटे छोटे मसाइल में बार बार तलाक की धमकी देना और गोया की तलाक की तलवार बिल्कुल उसके सर पे लटक रही है, इससे क्या होता है, इससे फिर रिश्ता हमेशा जो है ना वो एक दरार रिश्ते में बनी रहती है। तो ये जो मिजाज और रवैया बाज लोगों का होता है ये मुनासिब नहीं होता है। तलाक कब देनी है, जब फाइनली आपने सोच लिया कि औरत को खुद से जुदा करना है। कुरान मजीद ने यहां पर बताया कि ऐसी तलाक जो आप रुजू जो आप जिसमें रुजू कर सकते हैं वो 2 मरतबा है। अब ये सवाल पैदा होता है कि आखिर अल्लाह ताला ने ये 2 मरतबा का मरहला क्यों रखा है कि 2 मरतबा इंसान तलाक से रुजू कर सकता है। इसके बारे में अगर आप आयत का शान नुज़ूल पढ़ेंगे तो उसकी हिकमत समझ में आ जाएगी। उरवा इब्न जुबैर हैं, वो कहते हैं कान रजुलो अहक्को बिरजअति इम्रातिही व इन तल्लकहा मा शा अदामत फिल इद्दा व इन रजुलन मिनल अंसार गदिब अला इम्रातिही। कहते हैं कि पहले जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से पहले जमाने जाहिलियत से ही ये रिवाज था कि आदमी को अपनी बीवी को तलाक देने के बाद रुजू करने का इख्तियार होता था जितनी बार वो चाहे इद्दत में, जब तक इद्दत में। वही नाम मिनल अंसार गरीब अलमराती ही, और अंसार का एक आदमी अपनी बीवी से गुस्सा हो गया, फकाला तो उसने अपनी बीवी से कहा कि ला आवी का वाला उफारी उका, कि ना मैं तुझे अपनी पनाह में रखूंगा निकाह में, ना ही तुझको अलग करूंगा। कालत वकीफा दालिक, तो उस औरत ने उसकी बीवी ने पूछा कि ऐसा तुम कैसे करोगे। काला उतलीकू की, मैं तुमको तलाक दे दूंगा, ये आवी की है, उतलीकू की, मैं तुमको तलाक दे दूंगा। फईदा दना अजल की राजा तुकी, कि मैं तुमको तलाक दूंगा और उसके बाद जब तुम्हारा इद्दत खत्म होने का वक्त करीब आएगा मैं दोबारा रुजू कर लूंगा। सुम्मा तल्लिको की, और रुजू करने के बाद दोबारा तलाक दे दूंगा। फईदा दना अजली का अजली की राजातु की, और जब तुम्हारा वक्त करीब आ जाएगा तो मैं दोबारा रुजू कर लूंगा। फजा करत जालिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उस औरत ने जाकर के अल्लाह के नबी से शिकायत की। फअंजलल्लाहु अज्ज वजल, तो अल्लाह ताला ने यह आयत नाज़िल फरमाई, अत्तलाक मर्रतान, कि तलाक जिसमें रुजू हो सकता है वह तलाक सिर्फ 2 मरतबा है। فاستقبل الناس الطلاق ومن كان طلق ومن لم يكن طلق, ये इमाम मालिक ने इसको किताब तलाक में रिवायत किया है। इस एक हदीस से ये पता चलता है कि इस आयत का शान नुज़ूल क्या है कि जमाने जाहिलियत में तलाक के रजी की कोई मुतय्यन तादाद, महदूद तादाद मुतय्यन नहीं थी। आदमी जितनी मरतबा चाहता औरत को तलाक देता, रुजू कर लेता। इस तरह औरत की जिंदगी अजीरन हो जाती और आदमी ना अच्छे से उसको छोड़ता ना अच्छे से उसको रखता और उसकी जिंदगी में बवाल बना रहता और तलाक को लोगों ने खिलवाड़ बनाया हुआ था। जब मर्जी मैं तलाक दिया, जब मर्जी मैं रुजू कर लिया। तो इसलिए औरत को आजाद कराने के लिए इस मुसीबत से अल्लाह ताला ने ये हुक्म नाजिल फरमाया कि रजाई तलाकें सिर्फ 2 मरतबा हो सकेंगी। 2 मरतबा तलाक देने के बाद आदमी को इख्तियार होगा, या तो वो अपनी तलाक के जरिए से औरत को आजाद कर दे या फिर ये कि रुजू करके दोबारा अपने निकाह में रखे। और अल्लाह ने फरमाया फइंसाकुम बिमारूफिन औ तसरीहुम बिहसान, कि ये 2 तलाकें हैं, इनके बाद क्या होगा, 2 ऑप्शन होंगे। फइंसाकुम बिमारूफिन, तो या तो अच्छे तरीके से रख लेना है, अमसक यमसिक को इमसाक का मतलब होता है ठहराना,
तो फरमाया या तो अच्छे तरह से अपने पास ठहराना है, रखना है, बेमारूफ ही मारूफ तरीके से। मारूफ का मतलब होता है नेकी के साथ, यानी हम कहते हैं अम्र बिल मारूफ। और मारूफ का एक मतलब होता है शरीयत और समाज ने जिस चीज को अच्छा और मुनासिब समझा हो। तो शरीयत ने एक औरत की जो हकूक अदा की है और मुआशरे में एक बीबी की जो हकूक है, अगर उन हकूक की अदायगी करते हुए अपने साथ रखना चाहता है तो वो रुजू करके रख ले। औ तस्दी हम भी एहसान, और ये बड़ी प्यारी बात अल्लाह के रसूल अल्लाह ताला ने फरमाई कि या तो अच्छे से रखे या एहसान के साथ जुदा कर दे, यानी अगर बीवी को नहीं रखना चाहता है तो नरमी के साथ कुछ दे दिला करके। आगे सूरह बकरा ही में गालिबन इस तरह की आयतें हैं कि कुछ दे करके हल्का फुल्का उसको अपने से जुदा कर दे। वला यहिल्लु लकुम अन ताखुजू मिम्मा आतैतुमुहुन्ना शैया इल्ला अन यखाफ अल्ला युकीमा हुदूद अल्लाह। और तुम्हारे लिए हलाल नहीं है कि जो कुछ तुमने उनको दिया है उससे कुछ वापस लो, जो महर तुमने दिया तो वापस लो, क्योंकि तलाक का फैसला तुम्हारा था। तो जब मर्द तलाक का फैसला करता है तो वो महर वापस नहीं ले सकता। अब यहां पर अल्लाह ताला ने बताया कि इन दो तलाकों के बाद अगर रखना है तो जुल्म करने के लिए नहीं रख सकते। अगर तुमको ये पता है कि हाँ तुम जैसे एक बीवी का हक होता है उस हक को अदा करते हुए रखना चाहते हो तो रखो, और अगर बीवी का हक नहीं अदा कर सकते, भलाई के साथ उससे नहीं रह सकते, उसको जहनी जिस्मानी टॉर्चर देने के लिए बीवी बना करके रखना चाहते हो तो फिर इसकी इजाजत नहीं। फिर हुक्म यही है कि तसरीहुम बे एहसान। अच्छा, शरीयत हमारी ये चाहती है कि रिश्ता बाकी रहे या रिश्ता टूट जाए, दोनों सूरतों में जो आपस में एक दूसरे का ताल्लुक है, अब जाहिर सी बात है ताल्लुक रह रहा है या टूट रहा है, इसमें दरारें ज्यादा नहीं आनी चाहिए। अगर टूटने वाला भी मामला है तो एहसान के साथ तोड़ा जाए, भलाई के साथ तोड़ा जाए। इसलिए शरीयत कहती है कि जुदा भी कर रहे हो तो कुछ दो, एक गिफ्ट कुछ दे करके, कुछ उसको खर्च दे करके, कुछ उसको हदिया दे करके अलग करो, यानी टूटते हुए रिश्ते को भी अच्छे से तोड़ा जाए। अगर रिश्ते को बचा करके रखना है तो अच्छे से बचाओ, और बचाने की कोई सूरत नहीं बची है और मजबूरी ये बन गई कि रिश्ते को तोड़ना ही पड़ेगा, तलाक के अलावा कोई चारा ही नहीं बचा है, तो लड़ करके मत तोड़ो, आपसी ताल्लुकात खराब करके मत तोड़ो, रिश्ते खराब करके मत तोड़ो, एहसान के साथ रिश्ता अलग करो। तसरीहुम बे एहसान, एहसान के साथ छोड़ देना है, भलाई के साथ छोड़ देना है, कुछ ना कुछ दे करके छोड़ो। यानी वो शरीयत, हम ये देखते हैं हमारे समाज में, सोसाइटी में बहुत सारे तलाक के मसाइल ऐसे आते हैं जहां, चलिए ठीक है, पहली बात तो समझना चाहिए कि अगर दो लोगों के बीच में तलाक हो रहा है या खुला हो रहा है, इसका लाजमी ये मतलब नहीं होता कि दोनों में से कोई ये गलत है या दोनों गलत हैं। बास मरतबा ऐसा होता है गलती किसी की नहीं होती, पर दो लोग हैं क्योंकि मियां बीवी का रिश्ता इतना कुर्बत वाला रिश्ता होता है, इसलिए एक दूसरे के साथ मिजाज का मिलना बहुत जरूरी होता है, और बास मरतबा मिजाज नहीं मिल रहा होता। औरत का मिजाज कुछ और होता है, मर्द का मिजाज कुछ और होता है, औरत की तलब कुछ और होती है, मर्द की तलब कुछ और होती है, दोनों अपनी जगह पर दुरुस्त होते हैं। बास मरतबा ऐसा होता है कि दो लोग हैं, दोनों जिद्दी हैं, और दो जिद्दी लोगों के दरमियान कभी भी रिश्ता चल नहीं पाता, कहीं ना कहीं एक आदमी होता है जिसको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। दो हमेशा किसी भी रिश्ते में किसी ना किसी एक फरीक को कुछ ज्यादा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है तो रिश्ता चलता है। पर बार मरतबा ऐसा होता है कि दोनों के अपने मुतालबात हैं और कोई कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं, दो जिद्दी यकसा सतह के जिद्दी लोगों का रिश्ता नहीं चल पाता। तो बार मरतबा गलत कोई नहीं होता है, लेकिन आपस में दूसरे का मिजाज ही नहीं मिल रहा, कोई ऐसी चीज नहीं मिल रही, कोई ऐसी बॉन्डिंग नहीं हो पा रही कि रिश्ता चल पाए, तो टूट रहा है रिश्ता। तो हमेशा पहली बात तो ये जहन में रखना कि किसी औरत को अगर तलाक हो गई है तो लाजिमन उसी की गलती होगी, या किसी लड़की ने खुला ले लिया है तो लाजिमन मर्द ही में कोई ऐब होगा तभी इस औरत ने खुला लिया, ये जरूरी नहीं। बाज मरतबा होता भी है, और बाज मरतबा ऐसा होता है कि नहीं, कोई अपने आप में गलत नहीं था, बस दो लोगों का मिजाज नहीं मिला, या बाज मरतबा ऐसा होता है कि ठीक है कोई ऐसा ऐब होता है जो एक मर्द के लिए वो ऐब है, उसके साथ नहीं चला सकता है, दूसरा मर्द चला सकता है उसके साथ। तो ये है कि तलाक के मामले में जो एक मुआशरे में तसव्वुर बना हुआ है कि किसी औरत को तलाक हो गई तो समझते हैं कि ये ऐबदार है, या किसी मर्द को तलाक हो गई तो समझते हैं इसके अंदर कोई खुला ले लिया औरत है, समझते हैं इसके अंदर कोई ऐब है, ये लाजिम नहीं है। कभी कभी ऐसा होता है तलाक हो जाती है, दोनों में कोई ऐब नहीं था, दोनों में कोई खराबियां नहीं थी, बस एक दूसरे से मिजाज नहीं मिला, या कोई इतना बड़ा ऐब नहीं था कि उसको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, पर दोनों में से कोई एक नहीं बर्दाश्त कर सकता। बाद मरतबा लड़की जरा सा खूबसूरती के मामले में कमतर होती है, मर्द को नहीं बर्दाश्त होता है, लेकिन ये इसका अपना प्रॉब्लम है, इसकी अपनी नफ्सियात, हो सकता है दूसरे शौहर के लिए काबिले बर्दाश्त हो जाए। कभी कभी मर्द की कमाई इतनी ज्यादा नहीं होती है कि वो औरत जो अपने एक घर में अपने वालदेन के घर में जितना वो ऐश और ठाट से रह रही थी, शौहर वो उसके खर्चे नहीं उठा पाता, लेकिन ये जरूरी नहीं कि कोई औरत भी उसके साथ ना रह सके। तो हमारे यहाँ जो एक यानी दिगदाग समझा जाता है तलाक को, ये बहुत गलत है।
औरत मुतलका, इसका ये मतलब नहीं कि उसको दाफ हो गया। यानी बाज मर्दों से कहा गया भाई फला औरत से शादी कर लो, उसका तलाक हो गया, तो भले मैं दूसरों का थूका हुआ थोड़ी चाटता हूँ, ये कितनी बुरी बात है। यानी आप सोचिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी बीवियों में सिर्फ एक बीवी थी जो कुंवारी थी, जिन्होंने अल्लाह के नबी से पहले कोई शौहर नहीं देखा था। कौन थी वो, आप लोग कमेंट में बताएंगे। बाकी सारी बीवियां जो है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतल्लका थी, बेवा थी, और जो है वो ज्यादातर बेवा थी, कुछ जो है मुतल्लका भी थी। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतल्लका औरतों से शादी की है, ये कितनी ऐब की बात है। बल्कि इसको ऐब समझना कि कोई आदमी मुतल्लका औरत से शादी कर रहा है या खुला लेने वाली औरत से शादी कर रहा है, तो गोया कि किसी का थुका हुआ चाहता है, तो कितनी ऐब की बात है। अल्लाह के रसूल इतनी शादियां कि उसमें सिर्फ एक शादी कुंवारी लड़की से की, बाकी सारी की सारी अल्लाह के नबी की बीवियां मुतल्लका और जो है वो बेवा थी। और जरूरी कि किसी को तलाक हो गया तो लाजिमन उसके अंदर कोई खराबी हो सकता है मर्द की गलती हो, या हो सकता है किसी भी गलती ना हो। तो शरीयत अब ये देख रही है, शरीयत पहले तो कोशिश ये कर रही कि इसी तरह से रिश्ते को जोड़ा जाए, टूटने से बचाया जाए। अल्लाह ने फरमाया वस्सुलहु खैर, बेहतरी इसी में है कि सुलह हो जाए, सुलह ही में खैर है। लेकिन अब सुलह के रास्ते नहीं दिख रहे और साथ में रहने से मामला और ज्यादा खराब हो रहे हैं, अल्लाह की नाफरमानी हो रही है, या एक दूसरे के हुकूक नहीं अदा कर पा रहे हैं, आदमी औरत इतनी जहनी टेंशन में रहने लगे हैं कि इबादत में उनका दिल नहीं लग रहा है, उनकी अपनी दीनी जिंदगी पर, समाजी जिंदगी पर उसका असर पड़ रहा है। तो शरीयत ही नहीं कहती कि बिला वजह रिश्ता अगर पहाड़ की तरह बोझ बन जाए तो भी उसको लाद करके चल रहा है। कभी कभी ऐसा होता है कि रिश्ता बोझ बन जाता है, घसीटने से भी नहीं घसीटा जा रहा है, तो शरीयत कहती है हल्के हो जाओ, हल्के हो जाओ, तलाक दे दो। लेकिन उसका तरीका भी अच्छा होना चाहिए, यानी वो अफसाना जिसे अंजाम तक लाना ना हो मुमकिन, उसे खूबसूरत मोड़ देकर छोड़ना अच्छा। अगर कोई अफसाना खत्म करना है उसको एक खूबसूरत सा मोड़ दो, एहसान के साथ खत्म करो, एहसान के साथ कुछ दे दो उसको। मैंने बहुत मसाइल में ये देखा है, लड़की ने खुला ले लिया, मसला खत्म, जस्टिफाई करने की जरूरत नहीं है। मर्द ने तलाक दे दिया, अपने तलाक को जस्टिफाई करने की जरूरत नहीं है। हम असल में बाज मरतबा माशरे के लोगों को खुदा समझ लेते हैं, और हम और माशरा भी खुद को खुदा समझ लेता है कि वो खुदा है। तो हर कोई कुरेद के पूछ रहा होता है क्यों तलाक दे दिया, क्यों तलाक दे दिया। लड़की से पूछ रहे होते क्यों खुला ले लिया, क्यों खुला ले लिया। अब लड़की को अपने अपने इस खुला के फैसले को जस्टिफाई करना है, तो कैसे जस्टिफाई करेगी, तो वो 10 जगह शौहर की सच्ची और या झूठी बुराइयां करती रहती है, फला खराबी थी, फला खराबी थी, फला खराबी थी, ताकि अपने खुला के फैसले को जस्टिफाई कर सके। ऐसे ही मर्द का मामला होता है, भाई तलाक दे दिया, नहीं हुआ, नहीं चला रिश्ता, नहीं चलने के लायक था। अल्लाह ताला को कोई, अल्लाह ताला ने किसी इंसान को हक नहीं दिया कि आपसे आकर के बार बार कुरेद की पूछे क्यों तलाक दे दिया। पर होता यही है कि तलाक दे दिया है तो उसको तलाक देने के बाद समाज को जवाब देना पड़ता है कि तलाक क्यों दिया। तो अपने तलाक को जस्टिफाई करने के लिए कभी सच्चे कभी झूठे इल्जाम लड़की पर लगाता है, ताकि उसका तलाक का फैसला जस्टिफाई हो सके और उस पर कोई दाग ना लगे कि इस रिश्ते के टूटने में उसके अंदर कोई ऐब या खराबी थी जिसके रिश्ता टूटा है। ये बहुत बुरी बात है, तलाक को जस्टिफाई करने के लिए एक दूसरे को ब्लेम करना और एक दूसरे के दुश्मन बने रहना, भाई ठीक है, एक तो ये मिजाज नहीं बनना चाहिए। अगर कहीं तलाक हो गया, अगर आप सुलह के किसी हकम की हैसियत से किसी रिश्ते में हैं, तो आप पूछ लें भाई तलाक मत दो, क्यों तलाक दे रहे हो, हाँ ये खुला मत लो, क्यों खुला ले रही हो। लेकिन अगर रिश्ता खत्म हो चुका है, आप उसको जोड़ने की कोई आपके पास कोई जो है ना वजह नहीं है, और मामला खत्म हो चुके हैं, तो बिला वजह कुरेद करके उसको और ऐब जो है ना लोगों के मामलात में बिला वजह की दखल अंदाजी करना, ये मिजाज नहीं होना चाहिए। क्योंकि इस दखल अंदाजी से क्या होता है, फिर जिसने खुला लिया है लड़की ने, जिस मर्द ने तलाक दिया है, वो अपने फैसले को जस्टिफाई करने के लिए क्या करता है, जिंदगी सामने वाले की तबाह करता है। बहुत सारी लड़कियों के रिश्ते नहीं हो पाते, बल्कि ये तक देखने में आया है कि तलाक हो गई लड़की को, कोई दूसरा रिश्ता आ रहा होता है तो वो लड़का जो है ना वो रिश्ता नहीं होने देता, वो लड़की लड़के वाले उस लड़की का रिश्ता नहीं होने देते। या बात मतलब लड़की के साथ ही होता है कि लड़के कहीं से रिश्ता आ रहा है तो लड़की वाले वो रिश्ता नहीं होने देते। दुनिया भर में ऐप बयान करते हैं उसके, इवन सोशल मीडिया के जमाने में तो ये इतना आम हो गया है, ग्रुप्स में वगैरह डाल देते हैं कि फलां लड़के से शादी हुई थी हमारी बेटी की और उसने ये सुलूक किया, या फलां लड़की से शादी हुई थी उसने ये सुलूक किया। भाई ठीक है, दो रिश्ता नहीं चल सका, दो लोग आसानी के साथ अलग हो जाए, मोहब्बत से भी अलग हो सकते हैं, एहसान से भी अलग हो सकते हैं, अंडरस्टैंडिंग से अलग हो जाए। रिश्ते को खत्म करते हुए अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, दो रिश्तेदारों के दरमियान अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, इस तरह से मुआहदा करके अलग होना चाहिए कि भाई इस तलाक के बाद या खुला के बाद आप हमारे खिलाफ कहीं कुछ नहीं बोलेंगे, हम आपके खिलाफ कहीं कुछ नहीं बोलेंगे। ये सब कब होता है, जब बीच में कुछ लोग मौजूद हों जो इसको खत्म करने के लिए एक मीटिंग बिठा करके आसानी के साथ इसको खत्म करें। इसलिए मैंने आपसे कहा था ना कि ये जो कुरान मजीद में अल्लाह ताला किनको मुखातब कर रहा है, इफ इन खिफ तुम, अगर तुमको डर हो, यानी बीच में कुछ लोग ऐसे हों जो पूरे मसाइल को देख रहे हों और वो कोशिश ये करें
कि अगर रिश्ता खत्म हो रहा है तो आसानी से खत्म हो। हमने बहुत सारे मसाइल में हुआ है, सेंटर पे भी हम सूबाई जमीत में काम करते हैं, एक बार मतलब तलाक का मसला होता है, दो लोगों को साथ में बिठाते हैं, कोशिश करते हैं सुलह हो जाए, सुलह नहीं होती, कागज बनाते हैं, उसमें कुछ शर्तें लिख देते हैं कि भाई जो भी लेन देन था वो हो चुका है, मार दी जा दी जाती है, या खुला हो रहा है तो लड़की ने मार वापस कर दी है, या अगर तलाक हो रहा है तो लड़के ने मार दे दी है, जो भी लेन देन आपस में एक दूसरे का था हो चुका है, सामान सब लेके जा चुके हैं, और हम वादा करते हैं कि कोई कानूनी का चारा जो या इतना नहीं करेंगे, और किसी तरह का दो लोगों के समाज में कोई इल्जाम नहीं लगाएंगे, उससे भी साइन ले लेते हैं, लड़की से भी साइन ले लेते हैं, दोनों को डॉक्यूमेंट बना करके दे देते हैं और आसानी से मामला खत्म कर देते हैं। तो जिस रिश्ते को चलाया ना जा सकता हो उसको खत्म करने में आसानी बरतनी चाहिए, क्योंकि अगर सख्ती से खत्म करेंगे तो क्या होता है, फिर दोनों तरफ से डैमेज होता है, इज्जतें खराब होती हैं, माली नुकसान होता है, कानूनी कार्रवाइयां चलती है। और मैं अपने तजर्बे की बात बता रहा हूं कि जब भी कोई इज्दवाजी मसला अदालत तक के जाता है तो सिवाय वकील के और किसी का फायदा नहीं होता। जब भी कोई शादीशुदा मर्द या औरत अदालत का दरवाजा खटखटाते हैं तो इसमें फायदा सिर्फ वकीलों का होता है और किसी का फायदा नहीं होता। बाज मरतबा लड़की वालों को गम होता है, गुस्सा होता है, वो वकील के पास पहुंचते हैं, और माफ कीजिएगा लेकिन हमारे माशरे में वकील तलाक के मामले में बहुत बुरा किरदार अदा करते हैं। वो बताएंगे आपको कि भाई देखो ये चार्जेस लगाए जा सकते हैं, डोमेस्टिक वायलेंस का चार्ज लगा दो, जहेज तलब करने का चार्ज लगा दो, अलग अलग चार्जेस लगा करके कोर्ट में मुकदमा कर दिया जाता है। एक मरहला गुजरने के बाद क्या होता है, कोर्ट ज्यादा से ज्यादा कुछ एक मेंटेनेंस का फैसला दे देती है कि लड़की को 3,000, 4,000, 5,000, 6,000 जो है महीने का लड़की को मेंटेनेंस के तौर पे, गुजारा भत्ता के तौर पे देना है। अब वो 2,000, 3,000, 5,000 आदमी की हैसियत पर होता है, बाज मरतबा ज्यादा अमीर लोगों पर कोर्ट की तरफ से ज्यादा मेंटेनेंस के चार्जेस लगाए जाते हैं। पर उसका क्या होता है, अब वो लड़की बंध गई, अब वो कहीं निकाह भी नहीं कर सकती क्योंकि वो बाकायदा मेंटेनेंस ले रही है अपने शौहर से। अब उसके खुद के निकाह के रास्ते बंद हो गए, अब जब तक के वो शौहर नहीं चाहेगा तब तक ये खुद भी निकाह नहीं कर सकती। अब एक मरहला गुजरता है, 4 साल, 5 साल, लड़की की भी उम्र जा रही है, लड़के का क्या जा रहा है, थोड़ा बहुत पैसा जा रहा है, बाज मरतब उसको उससे कोई बहुत फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन क्या हो रहा है, दोनों तरफ से वकील का फायदा हो रहा है। और कुछ साल गुजर जाने के बाद लड़की वालों को समझ में आ रहा है कि अगर एक मर्द एक औरत को अपनी निकाह में नहीं रखना चाहता तो दुनिया की कोई अदालत उसको नहीं रोक सकती है, और इससे कोई फायदा नहीं होने वाला, सिर्फ वकील का फायदा हो रहा होता है। और जब तक कि वो केस वापस लेते हैं, सेटलमेंट होता है किसी तरह से, तब तक के बाद मरतबा लड़की की निकाह की उम्र खत्म हो जाती है। लेकिन इसमें बहुत बुरा किरदार हमारे माशरे में, सारे वकील नहीं, अच्छे वकील भी होते हैं, मुनासिब मशवरा देने वाले भी वकील होते हैं, लेकिन ज्यादातर ऐसे मसाइल में वकील एक बुरा किरदार अदा करते हैं और एक मसला जो आसानी से खत्म हो सकता था उसको उलझा देते हैं। देखिए भाई, खुला लेना औरत का हक है, अगर कोई औरत किसी मर्द के निकाह में नहीं रहना चाहती, कोई भी रीजन हो, चाहे उसका रिजल्ट जेन्युइन हो या ना हो, लेकिन कोई औरत अगर एक मर्द के निकाह में नहीं रहना चाहती, दुनिया की कोई भी ताकत उसको एक मर्द के निकाह में रहने पर मजबूर नहीं कर सकती, वो खुला ले लेगी, वो तो शौहर से खुला लेगी, शौहर से नहीं ले, शौहर खुला देने के लिए तैयार है तो वो चली जाएगी किसी काजी के पास और वहां से खुला ले लेगी, वो निकाह फस करा लेगी। इसी तरह कोई मर्द अगर एक औरत को अपने निकाह में नहीं रखना चाहता तो उसको दुनिया की कोई ताकत मजबूर नहीं कर सकती कि तुम इस औरत को निकाह में रखो। भाई, दो लोगों की रजामंदी से रिश्ता जुड़ा था, दोनों में से किसी की भी रजामंदी खत्म होगी तो रिश्ता टूट जाएगा, चलेगा नहीं वो रिश्ता। तो अगर मर्द नहीं रखना चाहता तो उसको समझाया जा सकता है, मजबूर नहीं किया जा सकता। और जो बास खवातीन हमारे मुआशरे की तलाक का देने पर शौहर पर मुकदमा कर देती हैं और तलाक होने के बावजूद कोर्ट से मेंटेनेंस ले रही होती हैं, उनके लिए वो पैसा शरअन हराम है। शरअन उनके लिए वो पैसा जो कोर्ट की तरफ से तलाक हो जाने के बावजूद वो ले रही हैं, उनका उस पर हक नहीं है। मर्द ने तलाक दे दी, तलाक हो गया, इद्दत गुजर गई, उसने रुजू नहीं किया, आप उसकी बीवी नहीं रह गई, जो थोड़ा बहुत आपका खर्चा वगैरह है, एक 3 महीने का जो इद्दत का खर्चा है वो शोहर के जिम्मे था, वो आप उससे ले सकती हैं, कुछ उस शोहर को अपनी तरफ से भी हदीये के तौर पर दे देना चाहिए, लेकिन इससे ज्यादा का मुतालबा करना शरअन उसके लिए जायज नहीं है। पर मैं ये देख रहा हूं कि हमारे माशरे में दीन से लाइमी की वजह से बहुत सारी खवातीन और उनके माँ बाप ये हराम पैसा लड़कों से वसूल करके खा रहे हैं, और इससे क्या हो रहा है, जो शरीयत कह रही है कि जुदाई भी एहसान के साथ होना चाहिए, तो फिर वो जुदाई एहसान के साथ नहीं रह जाती, फिर दोनों में नफरतें पनपती हैं, दोनों में इख्तिलाफात होते हैं, बाज मरतबा इस इख्तिलाफात का और इन नफरतों का बहुत गहरा असर बच्चों पे पड़ता है, पूरे समाज पे पड़ता है, दो खानदानों पे पड़ता है,
और जो उससे जहनी टॉर्चर होता है उसकी वजह से आदमी की इबादतें खराब होती हैं, उसकी जिंदगी खराब हो रही होती है और उस लड़की की जिंदगी खराब हो रही होती है। बाज मरतबा माँ बाप अपने बच्चियों के दुश्मन हो जाते हैं, वो अपना गुस्सा आदमी से निकालने के लिए बच्ची की जिंदगी तबाह कर देते हैं। तो ये नहीं होना चाहिए। शरीयत चाहती है कि ताल्लुकात अगर अच्छे नहीं है तो उनको तोड़ने में भी एहसान, अच्छे से तोड़ो। और ये मिजाज समाज को सामने जवाबदेह होने का मिजाज ही मत बनाओ। अगर तलाक हो गई है तो समाज को हक नहीं बनता कि वो सवाल करे, आप पर वाजिब नहीं कि आप जस्टिफाई करें क्यों तलाक दिया आपने। अगर वाकईतन कोई औरत के अंदर मसला भी था, कोई नुक्स भी था, तो हमको क्या हुक्म दिया गया, एक मुसलमान के अंदर कोई ऐब है तो उसको बयान नहीं करना है, उसको छुपाना है। कोई ऐब था लड़की के अंदर, उसको बयान नहीं करना, उसको छुपाना है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मन सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु यौमल क़ियामा, जो दुनिया में मुसलमान की सत्र, मुसलमानों के अय्यूब को छुपाता है, अल्लाह ताला कयामत के दिन उसके ऐब को छुपाएगा। तो अगर बीवी में वाकईतन कोई ऐब था तो शरीयत ही नहीं कहती कि बयान करो, लोगों के सामने बताओ मैंने क्यों तलाक दिया है, जस्टिफाई करो अपने फैसले को, नहीं, ऐब को छुपाने का हुक्म है। अगर वाकईतन शोहर के अंदर कोई ऐब था तो शरीयत ही नहीं कहती कि अब बयान करो, सबको बताओ कि तुमने क्यों खुला लिया है। ठीक है, कहीं रिश्ते का कोई मसला है, कहीं पे रिश्ते की बात चल रही है, और अब जाहिर सी बात है अगर आप नया रिश्ता बनाने जा रहे हैं और एक नई लड़की को निकाह में ला रहे हैं, या लड़की किसी नए आदमी से शादी करने जा रही है, तब तो उसको बताना जरूरी हो जाता है कि अगर आपने तलाक दिया तो क्यों तलाक दिया, या आपने खुला लिया तो क्यों खुला लिया है। लेकिन ऐसे ही समाज में, रिश्तेदारों में, दुनिया भर के लोगों को ये बताना कि मैंने तलाक क्यों दिया, खुला क्यों लिया है, फला के अंदर क्या ऐप था, ये शरण जायज नहीं है। मुसलमान के ऐप को छुपाने का हुक्म आया। तो फरमाया कि दो मरतबा में तलाक है, इन दो तलाकों के बाद ऑप्शन रहेगा, या तो मारूफ तरीके से रखो या तो एहसान के साथ छोड़ दो। वला यहिल्लु लकुम अन ताखुजू मिम्मा आतैतुमुहुन्ना शैआ, और जो कुछ भी तुमने उनको दिया है तुम्हारे लिए हलाल नहीं कि वापस लो। खास तौर पे मार अगर दिया है और लड़का तलाक दे रहा है तो मार वो वापस नहीं ले सकता। अच्छा, मार जो दिया था वो वापस नहीं ले सकता क्योंकि मार उसने उसको हलाल करने के लिए दिया था। अब क्योंकि तलाक का फैसला इसका है, ये इस रिश्ते को नहीं चलाना चाहता, लड़की साथ में रहना चाहती, तो जो तभी तलाक का फैसला लेगा, जो जुदा होने का फैसला लेगा, उसको मार छोड़ना पड़ेगा। तलाक अगर मर्द की तरफ से हो रही है तो जाहिर सी बात है फिर वो मार में से कुछ भी नहीं ले सकता। अलबत्ता यहाँ पे शयन का लफ्ज है, शय मिम्मा आते ही तुमहुन्ना, माँ जो है वो उमूम के लिए आया है, इसलिए उलमा ने कहा है कि मार के अलावा भी कुछ अगर दिया है, शादी में कपड़े दिए हैं या और कुछ सामान दिया है, खर्चे का सामान दिया है, पैसा दिया है उसको, तो जो कुछ भी आपने दिया है, माँ जो है वो उमूम के लिए आता है, तो जो कुछ भी दिया है वो वापस नहीं ले सकते। अलबत्ता एक मसला जरा सा हमारे मुआशरे में आता है कि बाज जेवरात हमारे मुआशरे में ऐसे होते हैं जो गर्चे महर में तो नहीं दिए गए लेकिन दुल्हन को दिए जाते हैं हदिया के तौर पे, पर वो हदिया जो है वो बिलउमूम मुआशरे में मुस्तकिल हदिया की हैसियत नहीं रखता। जैसे एक हदिया होता है सदके वाला, आपने दे दिया, भूल गए, वो आपका हो गया, आप उसकी जो चाहे मर्जी करें। बाज हदिये वो होते हैं जो एक खास मकसद के तहत दिए जाते हैं, और अगर वो मकसद खत्म हो जाए तो वह हदिये वापस ले जा सकते हैं। हज़रत उमर का इस बारे में एक असर है जो मुस्नद मुअत्ता इमाम मालिक में मौजूद है। तो अगर कोई हदिया ऐसा हो, जैसे मान लीजिए कि भाई कोई जेवर था, लड़की की माँ ने रखा हुआ था अपनी बहू को देने के लिए, लड़के की माँ ने, अब शादी हो करके आई तो वो मान लीजिए कंगन थे और अब वो क्योंकि बहू है तो उसको वो कंगन पहना दिए। जाहिर सी बात है इस तरह की जो कंगन होते हैं या ऐसे जो जेवर होते हैं वो इस नियत से दिए जाते हैं कि ये लड़की अब मुस्तकिल इस आदमी के निकाह में रहने वाली है तो इसको पहने। लड़की का इतना हक नहीं होता है उस जेवर पे कि वो अब उसका हो गया है और वो अगर चाहे तो उसको बेच भी सकती है और उसके मामले में वो आजाद हो जाती है। पस मंजर में ये बात होती है कि भाई ये बे इसलिए है कि तुम इसकी बहू हो। और बाज मरतबा तलाक देने के बाद औरत के जहन में, मतलब घर वालों के जहन में ये होता है कि भाई अगर तलाक हो गया तो ये फिर तुम उसकी बीवी नहीं रह गई तो ये हदिया तुम्हारा नहीं रह गया। इस तरह के जेवर के बारे में फिलहाल मैं तवक्कुफ कर रहा हूं, यानी वैसे तो जो भी औरत को दिया है वापस नहीं ले सकते, लेकिन मान लीजिए कि एक औरत है उसने अपनी बहू के लिए कंगन रखे थे सोने के और शादी हुई और उसने कंगन पहना दिए और 1 महीने के बाद ही पता चला कि रिश्ता नहीं चल पा रहा है और जो है वो तलाक हो गया। अब क्या करेगी वो औरत, जाहिर सी बात है कि वो उसने जो जेवर दिए थे वो इस तरह का जहन नहीं था कि वो हमेशा के लिए उसको दे रही है, वो बस इस हैसियत से दी थी कि ये
मेरी बहू है और वो उस हैसियत से उसके पास रहेंगे। तो ऐसे जेवरात के बारे में, क्योंकि वो हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का वो असर है कि अगर किसी ने सदका के तौर पे हिबा किया है, हदिया दिया है, तब तो उसको वापस नहीं ले सकता। लेकिन अगर एवज में कोई दिया, यानी आप हदिया दे करके उसका कुछ एवज चाहते हैं और वो एवज आपको नहीं मिल रहा, तो ऐसा हदिया वापस लिया जा सकता है। तो बहुत सारे जेवरात हमारे माशरे में इस किस्म के होते हैं जो वो एवज के तौर पर होते हैं। वो आपको इसलिए दिए गए क्योंकि आप उस शौहर के निकाह में है, अगर निकाह खत्म हुआ तो जेवर पर आपका खत्म हो जाता है। तो कोई अगर ऐसा जेवर है तो उसके बारे में तवक्कुफ कर रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि उसको वापस ले सकते हैं या वापस नहीं ले सकते हैं। मैं ये कह रहा हूं कि ऐसे जेवरात के बारे में, क्योंकि हजरत उमर का एक असर है कि बाज हदीये एवज के तौर पे होते हैं, उसमें कोई बदला चाहिए होता है, तो अगर सामने वाला वो बदला नहीं दे रहे तो ऐसे हदीये वापस ले सकते हैं। तो ये सोचना चाहिए कि इस तरह के जेवरात हमारे उर्फ में क्या एवज के बदले में होते हैं या नहीं होते हैं, क्योंकि ये उर्फ का मामला है, हमारे कस्टम का मामला है, हमारे कल्चर का मामला है कि हमारे कस्टम में, हमारे कल्चर में उनकी हैसियत क्या होती है। तो अगर उनकी हैसियत मुस्तकिल सदके की हिबा की तरह हो, तब तो वो लेना उनके लिए हलाल नहीं है। लेकिन अगर वो हदीये जो है वो एवज के तौर पर दिए जा रहे हैं, तो फिर जाहिर सी बात है कि उनका लेना जायज हो जाएगा। वरना अमूमी तौर पे औरत को जो दिया है, उसको कपड़े दिए हैं, उसको महर दिया है, या दूसरी चीजें, उसको खर्चा दिया है, या कोई सामान अगर उसको दिला दिया है, तो उसके लिए उसका लेना वापस नहीं है। अलबत्ता एक सूरत है जिसमें वो वापस ले सकता है, वो क्या सूरत है? इल्ला यखाफा अल्ला युकीम हुदूद अल्लाह। अगर इन दोनों को ये खौफ हो कि वो अल्लाह ताला की हदों को, सिवाय इसके कि उनको खौफ हो, एक और सूरत है महार वापस लेने की, वो मैं भी इंशाल्लाह ताला आगे बताता हूँ। एक सूरत तो इस आयत में बताई गई कि महार वैसे तो वापस नहीं लेना है, लेकिन बाज मरतबा रिश्ते इतने खराब हो गए कि दोनों को खौफ है। यखावा तस्निया का सेगा है कि दोनों को इस बात का खौफ है, अल्लाह युकीमा हुदूद अल्लाह, की वो दोनों अल्लाह ताला की हदों को कायम नहीं रख सकेंगे। अभी अल्लाह की हदें क्या है, आप ये सोचिए कि कितनी अहम तरीन बात है कि मियाँ बीवी के आपस में जो हुकूक होते हैं, कुरान मजीद उसको हुदूदुल्लाह से ताबीर करता है। यानी एक शोहर को जो जिम्मेदारियां अदा करनी है बीवी की, जो हुकूक है बीवी के, वो सिर्फ बीवी का हक नहीं है, वो अल्लाह का भी हक है। यानी बीवी का नफका पूरा करना, बीवी के को खिलाना, उसको पिलाना, उसकी रिहाइश का इंतजाम करना, उसके कपड़ों का इंतजाम करना, उसके इलाज का इंतजाम करना, उसके साथ मारूफ तरीके से उसने सलूक करना, जरूरत के सामान उसको ला करके देना जो माशरे में मारूफ हैं, ये सिर्फ बीवी का हक नहीं है, ये बीवी का हक होने के साथ साथ अल्लाह के हुदूद भी है। यानी अगर इनमें कोई कोताही कर रहा है तो सिर्फ बीवी इस पर मुआखजा नहीं कर सकती, इस पर अल्लाह भी मुआखजा करेगा। यानी इनको बाकायदा हुदूदुल्लाह से ताबीर किया गया है। अगर बीवी को जो खिलाने का हक है वो पूरा नहीं कर रहा शौहर, इतना पैसा कमा के नहीं ला रहा कि बीवी की खाने की जरूरत पूरी हो, उसके पहनने की जरूरत पूरी हो, बीवी अपने तरफ से पैसा खर्च कर रही है क्योंकि शौहर जो है वो जानबूझ करके उसकी जरूरतें पूरी नहीं कर रहा, तो ऐसा बंदा सिर्फ बीवी का मुजरिम नहीं है, अल्लाह का भी मुजरिम है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, कफा बिल मरी इस्मन अन युज़हिया मन यकूत, आदमी के गुनहगार होने के लिए ये काफी है कि जिनका नानो नफका, जिनका खर्चा उठाना एक आदमी की जिम्मेदारी थी, उनका खर्चा नहीं उठाया। बीवी का खर्च उठाना शौहर की जिम्मेदारी है। शौहर अगर लापरवाह है, पैसा जानबूझ करके नहीं कमा रहा, घर में पड़ा हुआ है और बीवी की जरूरतें पूरी नहीं कर रहा, बीवी बीमार है, इलाज नहीं करा रहा, डिलीवरी का टाइम आता है तो फोन करके ससुराल वालों से बोलता है अपनी बेटी को लेके जाओ डिलीवरी करवाओ, कोई घर में जरूरत पड़ती है तो ससुराल से पैसे मंगवा रहा है, बीवी से पैसे ऐंठ रहा है, ऐसा शख्स सिर्फ बीवी का मुजरिम नहीं, अल्लाह का भी मुजरिम है। क्यों? फरमाया हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह की हदें हैं। बीवी का जो हक है वो हक बीवी ने खुद नहीं तय किया, बीवी का हक अल्लाह ताला ने तय किया है, वो अल्लाह की बंदी है, तो उसके हुकूक में अगर कहीं कोताही होगी तो गोया कि अल्लाह के हक में कोताही है। इसलिए इंसानों के जो हुकूक होते हैं, अपने आप में कोई सी इंसान का किसी पर कोई हक नहीं है, हक सिर्फ वही है जो अल्लाह ने तय किया है। और अगर अल्लाह ने हक तय कर दिया, हम अदा नहीं कर रहे, तो सिर्फ हम उस इंसान के गुनहगार नहीं, अल्लाह के भी गुनहगार हैं। इसलिए हुकूकुल इबाद भी असल में हुकूकुल्लाह ही का एक हिस्सा होते हैं। हुकूकुल इबाद पर भी गुनाह हमको इसलिए मिलता है क्योंकि ये हुकूक अल्लाह ने तय किए, तो ये हुकूक अदा ना करना अल्लाह ताला की नाफरमानी है। यानी शरीयत बाकायदा इनको हुदूद करार दे रही है। अगर इस औरत के साथ जुल्म कर रहा है, इसको मार रहा है, पीट रहा है, बेइज्जत कर रहा है किसी वजह से, एक तमाचा भी गलत तरीके से मार रहा है, अल्लाह का जवाब देना पड़ेगा। इसलिए इसने फरमाया, ला तज़रिबू इमा अल्लाह, अल्लाह की बंदियों को मत मारो। अभी की ताबीर कितनी प्यारी है, ये नहीं कहा अपनी बीवियों को मत मारो, कहा अल्लाह की बंदियों को मत मारो। तो अल्लाह की बंदियों क्यों कहा? कि तुम उनको मारते हुए ये सोच लो कि अल्लाह की बंदी है, इनका मालिक अल्लाह है, इन पर कोई जुल्म करोगे तो अल्लाह के यहाँ जवाब देना पड़ेगा। तो इसको हुदूद कहा अल्लाह की, कि अल्लाह की हदें हैं।
अगर शौहर बीवी का हक अदा नहीं कर रहा तो सिर्फ बीवी के साथ नाइंसाफी नहीं कर रहा, वो अल्लाह की हदूद तोड़ रहा है। ऐसे ही मामला बीवी का भी है, बीवी पर भी शौहर का हक है उसके माल की हिफाजत करे, अपनी इज्जत की हिफाजत करे, उसकी जो शहवानी ख्वाहिशात है उसको पूरा करे। अगर औरत अपने शौहर की जो यानी सारा सब कुछ शौहर क्यों दे रहा है, क्योंकि उसकी जिस्मानी जरूरतें हैं। अगर औरत शौहर की जिस्मानी जरूरत नहीं समझ रही, उसकी ख्वाहिशात पूरी नहीं कर रही, वो सिर्फ शौहर की गुनहगार नहीं है, वो अल्लाह की भी गुनहगार है। शौहर बीवी का हक है शौहर की इताअत करना, अगर वो शौहर की बीवी की जिम्मेदारी शौहर की इताअत करना, अगर वो शौहर की इताअत नहीं कर दी तो वो अल्लाह ताला की भी नाफरमान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अय्युम इमरातिन, अल्लाह के नबी ने एक औरत से फरमाया कि तुम क्या बीवी हो, तुम्हारा कोई शौहर है? तो साहबिया ने कहा अल्लाह के नबी मेरा शौहर है। तो अल्लाह के नबी ने पूछा कि कैसा तुम्हारा था उसके साथ मामला है? तो कहा अल्लाह के नबी मैं इताअत भर जितना कोशिश होती इताअत करती हूँ, जितना मेरी ताकत में होती है। तो अल्लाह ने फरमाया तुम देखते रहो आईना अंतिमिन कि तुम्हारा उसके साथ कैसा मामला है, फिर न हो जन्नत की बनारू की, क्योंकि वो तुम्हारा जन्नत भी तुम्हारी जहन्नम भी है। शौहर की इताअत करना अल्लाह की इताअत है। अगर कोई औरत अपने शौहर की नाफरमान है तो वो सिर्फ शौहर की नाफरमान नहीं है, वो अल्लाह ताला की भी नाफरमान है। अगर वो शौहर की जरूरत पूरी करने से इनकार कर रही है तो अल्लाह के लिए फरमाए रात भर फरिश्ते जो है ऐसी औरत पे लानत करते हैं जिसका शौहर उसको अपनी जरूरत पूरी करने के लिए बुलाए और वो इनकार कर दे। हाँ, और अल्लाह ताला उससे नाराज रहता है जब तक कि उसका शौहर उससे नाजी ना हो जाए। तो शौहर के भी हुकूक हैं। बाज मरतबा खवातीन शौहर की जरूरतों को अपनी जरूरतों पे कयास करती है, उनको लगता है कि हमको इतनी जरूरत नहीं तो शौहर को भी वैसी जरूरत नहीं होगी। पर अल्लाह ने शौहर को मर्दों को औरतों से मुख्तलिफ बनाया, मर्दों की जरूरत ज्यादा रखी है। तो अगर शौहर की वो जरूरत पूरी नहीं कर रही जिस्मानी और नफसियाती तो वो सिर्फ शौहर की नाफरमान नहीं है, वो अल्लाह की हदों को भी तोड़ रही है। उन पर फरिश्ते लानत भेज रहे हैं, अल्लाह ताला उनसे नाराज है। तो ये बहुत अहम तरीन ताबीर है अल्लाह युकीम हुदूद अल्लाह कि ये दोनों अल्लाह की हदों को कायम नहीं रख पाएंगे। मतलब अगर मियां बीवी आपस में एक दूसरे के हुकूक नहीं अदा कर रहे तो सिर्फ एक दूसरे की मुजरिम नहीं है, ये दोनों अल्लाह ताला की भी मुजरिम है, क्योंकि ये हुकूक वो हुदूद है जो अल्लाह ताला ने तय किए हैं। ये हुकूक एक ये जिम्मेदारियां वो है जो अल्लाह ताला ने बहसियत शौहर शौहर पे और बहसियत बीवी बीवी पर डाली है। तो अगर सूरत हाल ऐसी बन गई है कि एक मिजाज ही मिल रहा, अगर इंसान किसी से मोहब्बत नहीं कर रहा है तो उसके हुकूक अदा करने में यानी उसको बड़ी नफसियाती उलझन होती है, बाज मरतबा वो उससे बाहर नहीं निकल पाता। अगर औरत को शौहर पसंद ही नहीं है तो वो इताअत नहीं कर पाती और शौहर की नाफरमानी करके अल्लाह की भी नाफरमान हो जाती है। जैसे फातिमा बिन्त कैसी थी गालिबन, ना उन्होंने अल्लाह के रसूल से आकर के अल्लाह के नबी मुझे अपने शौहर में कोई ऐब की बात नहीं करनी है लेकिन मैं इस्लाम में कुफ्र को पसंद नहीं करती, यानी मुसलमान होते हुए अगर मैं शौहर की नाफरमानी करूंगी तो मैं अल्लाह की नाफरमान हो जाऊंगी। तो अब ये रिश्ता ऐसा बन गया है कि मैं इताअत कर ही नहीं सकती, मैं हुकूक अदा नहीं कर सकती, तो इसलिए मैं इससे अलग हो जाना चाहती हूँ। तो अगर सूरत हाल इस तरह की बन गई है कि एक दूसरे से मिजाज नहीं मिल रहा, एक दूसरे से बाज मरतबा नफरत जैसी हो जाती है या नापसंदीदगी का ये आलम होता है कि हुकूक अदा नहीं हो पा रहे, तो बेहतर है कि फिर जुदा हो जाओ। फइन खिफ्तुम अल्ला युकीम हुदूद अल्लाह, अब यहाँ पे जो बीच में है ना वीडियो का जो है वो सालिस जो है फैसला करने वाले उनसे खिताब किया जा रहा है। फइन खिफ्तुम, तो अगर तुमको ये लगता है यानी रिश्तेदारों को लग रहा है, माँ बाप को लग रहा है, काजी को लग रहा है, अदालत को लग रहा है अल्लाह युकीम हुदूद अल्लाह की वाकईतन ये अल्लाह की हदें कायम नहीं कर सकते, ये इतना नफरत हो गई है दोनों को एक दूसरे से कि एक दूसरे के साथ नहीं रह सकते, फला जुनाह अलैहिमा फीमा इफ्तदत बिह, तो इन दोनों पर कोई गुनाह नहीं है उस पैसे के मामले में जो औरत फिदिये में दे दे। फिदिया कहते हैं रैंसम मनी जो होती है ना किसी को आजाद करने के लिए जो पैसा दिया जाता है। तो औरत अब आजादी चाहती है उस निकाह से, तो वो क्या कर रही है कि मेरी तरफ से आप कुछ पैसा ले ले और मुझको अपने निकाह से आजाद कर दे, इसको कहते हैं खुला। तलाक ये होता है कि शौहर के मुझे तलाक देता हूं, तलाक जो है एक तरफा होती है, इसमें बीवी का राजी होना जरूरी नहीं है, है ना। तलाक मर्रतान, तलाक में कहीं पे नहीं कहा गया कि औरत भी राजी हो, पर यहां पे क्या फरमाया गया फला जुनाहा अलैहिमा फीमा इफ्तदत बिह कि इन दोनों पर कोई गुनाह नहीं है उस पैसे के मामले में जो औरत फिदिये में दे रही है। अब औरत नहीं, अब ये सूरत हाल क्या है, मर्द नहीं छोड़ना चाह रहा है, औरत नहीं रहना चाहती है, अब वो सूरत हाल मुख्तलिफ होगी। मर्द तो तलाक देकर के आजाद कर सकता है, औरत बोले मुझे तलाक नहीं चाहिए कोई फर्क नहीं पड़ता, मर्द तलाक देगा तो तलाक हो जाएगी। पर अगर औरत साथ नहीं रहना चाहती है तो वो तलाक नहीं दे सकती, वो खुला भी नहीं दे सकती। मेरे पास बाज मसाइल ऐसे आए जिसमें किसी औरत ने कहा मैं अपने शौहर को खुला देती हूँ और अलग हो गई और उसको कोई फर्क नहीं पड़ा, शौहर ने वो खुला कबूल किया भी कि नहीं किया। नहीं, खुला जो है ना वो अकदे माली है तलाक के बरखिलाफ, तलाक अकद नहीं है,
तलाक में इजाबो कबूल नहीं होता कि शोहर बोल रहा है कि मैंने तलाक दिया और बीवी बोलेगी मैंने तलाक लिया, ऐसा नहीं होगा। शोहर ने बोला मैंने तलाक दिया, तलाक हो जाएगी। तो तलाक एक अलग तरह का प्रोसीजर है। खुला का जो प्रोसीजर है वो निकाह की तरह है। निकाह भी एक माली अकद है जिसके अंदर पैसा इन्वॉल्व है, और खुला भी एक माली अकद है जिसके अंदर पैसा इन्वॉल्व है। ये बारीकी समझना चाहिए। बहुत सारे लोग इन मसाइल को नहीं समझने की वजह से बाद मरतबा खुला होता नहीं और दूसरी शादी भी कर लेती है। तलाक माली अकद नहीं है, उसमें इजाबो कबूल नहीं है। इजाब कबूल का मतलब होता है ऑफर करना और एक्सेप्ट करना। तलाक जैसे तलाक में कोई ऑफर नहीं किया जाता कि शौहर बोल रहा है मैं तलाक दे रहा हूं तुम लोगी, और बीवी बोल रही है हाँ मुझे दे दो तलाक, ऐसा तलाक नहीं होती। शौहर डायरेक्ट बोल दे तलाक दिया तो तलाक हो जाएगी। पर खुला क्या है, खुला में ईजाब और कबूल है, यानी ऑफर और एक्सेप्टेंस है। शौहर बीवी कुछ ऑफर करेगी, शौहर गौर करने के बाद सोचेगा मुझे एक्सेप्ट करना है कि नहीं करना है। जैसे निकाह में क्या होता है कि वली है, उसने अपनी बेटी के बारे में कहा मैं तुमको अपनी बेटी इतने इतने महर में, महर क्या है पैसा है ना, देखिए इसमें पैसा इन्वॉल्व हो गया। तो वली जो है वो दूल्हे से कह रहा है कि मैं अपनी बेटी तुमको इतने महर में निकाह में दे रहा हूं, क्या तुम इस निकाह को कबूल करते हो? तो ऐसी बात है, इतने में निकाह नहीं होगा। जब लड़का ये बोलता है हाँ मुझे ये निकाह कबूल है, तब निकाह होगा। ऐसे खुला में क्या होता है, लड़की साथ नहीं रहना चाहती पर वो ऑफर कर रही है अपने शौहर को कि ठीक है मेरा आपने जो महर दिया था उस महर के बदले में मैं आपको वो महर अपना वापस करती हूँ और आप मुझे खुला दे दो। अभी इसने ऑफर किया है, सिर्फ इसके बोलने से खुला नहीं होगा, लेकिन अगर लड़के ने कबूल कर लिया ठीक है मैं इतने पैसों में इस फिदिया को, इस खुला को कबूल करते हुए तुमको अपने निकाह से खारिज कर रहा हूँ, तुम्हारा खुले के मुतालबों को तस्लीम कर रहा हूँ, तुमको खुला दे रहा हूँ, खालातु की या जो भी अल्फाज इस्तेमाल हो इस्तेमाल कर ले, तब जाके खुला मुकम्मल होगा। मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग तलाक और खुला के प्रोसीजर में फर्क वाजे तौर पर समझें। तलाक में इजाबो कबूल नहीं है, यानी ऑफर और एक्सेप्ट करना नहीं है, दो तरफा नहीं होती तलाक, एक तरफा होती है। लेकिन ये जो होता है खुला, ये एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिस तरह से अक्द निकाह एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट होता है। इसमें बाकायदा लड़की पैसा ऑफर करके अपने लिए आजादी मांग रही है कि मेरा महार इतना था मैं इस महार को दे रही हूं, आप इसको कबूल करके मुझे खुला दे दें। बीवी ने कहा खुला दे दें, जब शौहर कहेगा हाँ मैंने खुला दिया, तब जाके खुला का प्रोसीजर मुकम्मल होगा। और वो भी जो भी इजाब कबूल के शरायत हैं वो सारे पाए जाने चाहिए। अब उसके बहुत सारे शरायत हैं क्योंकि फिक्र की कोई मजलिस है तो नहीं, इसलिए मैं सारी शर्तें नहीं बयान कर सकता। बुनियादी तौर पे शरायत में से एक शर्त ये, मसलन अगर लड़की ने आज मांगा खुला कि मुझे खुला दे दीजिए, शौहर ने खुला नहीं दिया, चार दिन बाद बोलता है मैंने खुला दिया, तो खुला नहीं होगा। खुला इजाब कबूल में लंबा फासला नहीं होना चाहिए, फौरन फौरन खुला होना चाहिए, फौरन तलब करते हुए फौरन ही उसको खुला देना चाहिए। तो बहरहाल ये बताया गया फला जुना कि ऐसे तो शौहर के लिए हलाल नहीं था कि शौहर ने जो कुछ भी दिया है वो वापस ले, अलबत्ता अगर खुला वाली सूरत है तो शौहर जो दिया है वो वापस ले सकता है। अब इसमें उलमा का इख्तिलाफ है कि खुला के लिए क्या सिर्फ औरत उतना ही पैसा वापस करेगी जितना उसने महर में लिया है, या शौहर खुला देने के लिए महर से ज्यादा का ही मुतालबा कर सकता है। क्योंकि कुरान की आयत में फी मफ्तदत बी का लफ्ज है कि जो भी फिदिया देकर के, रैंसम मनी देकर के वो आजादी हासिल करना चाहती है वो शौहर ले सकता है। इस माँ की वजह से जो उमूम के लिए आता है, जमहूर उलमा की राय यही बनी है कि अगर शौहर खुला देने के लिए महर से ज्यादा का मुतालबा कर रहा है तो मुतालबा कर सकता है। एक राय उलमा की है, अक्सर उलमा माँ के इस उमूम की वजह से इस तरफ गए। दूसरी तरफ बाज उलमा की राय यह है, और मेरा भी ज्यादा रुझान इस दूसरी राय ही की तरफ है, लेकिन मैं अभी कोई मुस्तकिल एक जो है वो राय कायम करने के पोजीशन में नहीं हूं, इतना मैंने उस पर नहीं पढ़ा है। लेकिन ज्यादातर मेरा रुझान यही है कि आदमी खुला में महर से ज्यादा का मुतालबा नहीं कर सकता। इस इख्तिलाफ को भी समझ लें, जमहूर उलमा ये कहते हैं कि आदमी खुला देने के लिए महर जितना उसने दिया था उससे ज्यादा का मुतालबा कर सकता है कि मैं इतने में नहीं खुला दूंगा, मुझे और एक्स्ट्रा चाहिए तब मैं खुला दूंगा। और अगर दूसरी तरफ उलमा की राय क्या है कि नहीं, वो महर से ज्यादा का मुतालबा कर सकता है। बाज़ उलमा कहते हैं कि महर से ज्यादा का मुतालबा नहीं कर सकता, जितना दिया है उतना ही वापस ले सकता है। दोनों की अपनी अपनी दलीलें, उनकी जो दलील है जो कहते हैं कि महर से ज्यादा का मुतालबा नहीं कर सकता, जो मशहूर अल्लाह के नबी की हदीस है कि गालिबन हजरत फातिमा ही की वो रिवायत है कि उन्होंने कहा था कि मैं साथ में नहीं रहना चाहती, मैं इस्लाम में कुफ्र को पसंद नहीं करती, तो अल्लाह ने फरमाया था कि अतरुद्दीन अली ही हदीकत हूँ कि जो उन्होंने बाग तुमको महर में दिया था क्या वो बाग तुम लौटा दोगी? तो उन्होंने कहा मैं लौटा दूंगी। तो जब उन्होंने कहा कि मैं लौटा दूंगी तो अल्लाह ने फरमाया ठीक है इसका बाग इसको लौटा दो, और साहबी से कहा कि इसको खुला दे दो, इसको छोड़ दो।
तो उस हदीस की बुनियाद पर कि उन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी हदीका और बाग की बात की जो उनको हदीये में मिला था, जो महर में मिला था। इसलिए उलमा कहते हैं कि सिर्फ महर ही दे सकता है, महर ही का मुतालबा कर सकता है, महर से ज्यादा का मुतालबा नहीं कर सकता। अलबत्ता क्योंकि ये फिदिया है तो अगर शौहर ये चाहे तो महर वापस भी कर सकता है। यानी ठीक है, शौहर ये बोल सकता है मुझे अपना महर वापस नहीं चाहिए, मैं तुमको खुला दे रहा हूं। अगर शौहर माफ करना चाहे तो वो माफ भी कर सकता है, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं। क्योंकि कोई भी मालिक अगर आदमी उसे दस्तबरदार होना चाहे तो दस्तबरदार हो सकता है। तो अगर शौहर बोल रहा है तुम खुला ले लो, मुझे तुमसे पैसा नहीं चाहिए, तो वो चल सकता है, उसके बगैर भी हो जाएगा खुला। और फिर इसमें भी लंबा इख्तिलाफ है कि अगर उसमें क्या उसको देना है, इसका बात ही नहीं है। इसी लड़की ने बोला खुला दो और लड़के ने बोला दिया खुला, तो खुला होगा कि नहीं होगा? क्योंकि लड़की ने खुला देते हुए बताया नहीं, खुले का मुतालबा करते हुए ये तय नहीं किया कि वो कितने पैसे में खुला ले रही है, कितना पैसा दे करके खुला ले रही है। अगर लड़की ने ये तय नहीं किया है तो फिर ये इख्तिलाफ हो जाता है कि ऐसी सूरत में खुला होगा कि नहीं होगा। बहरहाल तो ये इस एक आयत के अंदर खुला का ये हुक्म बताया गया है। फिर बाद में उसमें दूसरी हदीस है जिसमें खुला की और तफसीलात मिलती है। तो इस एक आयत के अंदर तलाक का भी हुक्म आ गया और खुला का भी हुक्म आ गया। फरमाया तिल्का हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह ताला की हदें हैं, फला तअतदूहा, इनको तोड़ो मत। तलाक, निकाह, खुला, ये सारे अहकाम अल्लाह ताला ने तय किए हैं, उनका एक प्रोसीजर बना दिया, एक तरीका बना दिया है। जब भी निकाह करना हो, तलाक देना हो, खुला लेना हो, अपनी मर्जी मत चलाइए। अहले इल्म के साथ बैठिए, उनसे सीखिए तलाक का सही तरीका क्या है, खुला का सही तरीका क्या है, निकाह का सही तरीका क्या है। हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला यही होता है कि लोग अपनी मर्जी से मामला खराब कर देते हैं और उसके बाद आकर के फतवा ले रहे होते हैं। कितने मसाइल ऐसे आते हैं दिन रात कि निकाह नहीं हुआ, साथ में रह रहे, बाद में आकर ये बोल रहे हैं मौलाना ऐसे ऐसे निकाह हुआ था, हुआ कि वन निकाह। तलाक देकर के दूसरी जगह लड़की ने शादी भी कर ली, पता चला तलाक हुआ ही नहीं था। खुला लेकर के शादी भी कर ली, बाज मरतबा तो इतने मसाइल ऐसे भी आए कि तलाक ली नहीं और दूसरी जगह जाकर के औरत ने निकाह भी कर लिया, घर वालों ने करा दिया। कोई शरी मसला पूछने के लिए आता ही नहीं है, ये खेल नहीं है बच्चों का कोई भी ऐसा। इसलिए उलमा ने कहा है ला यजूजुल इक़दाम अलल फ़िल हत्ता यारिफ़ हुक्मल्लाह फ़ी, किसी भी मामले में कदम बढ़ाना जायज नहीं है जब तक अल्लाह ताला ने शरीयत में उसका क्या हुक्म नाजिल किया ये बंदा सीख ना ले। अजीब सा मिजाज बन गया है ना, तलाक के मसले में, खुला के मसले में लोग पूछने के लिए नहीं आते हैं। जब मसाइल फंस जाते हैं अल्लाह से आकर के फिर रुजू करते हैं और मामला तब तक खराब हो चुके होते हैं। ये भाई अल्लाह की हदें हैं, तलाक देने का भी तरीका अल्लाह ताला ने तय किया है, हाँ खुला लेने का तरीका अल्लाह ताला ने तय किया है। तो पहले जान लो कि अल्लाह की हदें क्या है ताकि तुम लाइल्मी में अल्लाह की हदों को क्रॉस ना कर जाओ। ये लाइन्स है जो अल्लाह ताला ने बताए हैं, हुदूदुल्लाह अल्लाह की हद, अल्लाह की सरहदें, जैसे अल्लाह ताला ने हलाल हराम की सरहदें रखी हैं, इनको तोड़ो मत। وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, اور جو اللہ کی حدوں کو پھلانگے گا تو یہی وہ لوگ ہیں جو ظالم ہیں۔ یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 229 ہے۔ اچھا, اس آیت میں ایک بڑی اہم بات یہ ہے کہ اس آیت سے ہم کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک مجلس میں دی گئی تین طلاقیں یا دو طلاقیں ایک ہی طلاق شمار ہوں گی۔ چاہے ایک مرتبہ میں آدمی 100 तलाक भी दे दे तो वो एक तलाक शुमार होगी। उसकी कुछ दलीलें हैं, मैं ये मुनासिब समझता हूँ कि आज की इस मजलिस में वो दलीलें भी आपके सामने रख दी जाएं। और जिन लोगों ने जवाब दिया कि अल्लाह के नबी सल्लम की अकेली जो कुमारी बीवी थी हजरत आयशा थी, उनका जवाब सही है, सिर्फ हजरत आयशा ही थी जिनसे अल्लाह के नबी सल्लम ने कुमारगी की हालत में निकाह किया। बाकी अल्लाह के नबी की सारी बीवियां जो थी वो या तो मुतल्लका थी या तो बेवा थी। बहरहाल अत तलाक मद्दतान, भाई ये सबसे बड़ी दलील इस बात की कि एक मजलिस में दी गई एक से ज्यादा तलाकें एक ही शुमार होंगी, चाहे वो तीन तलाक दे दे चाहे दो तलाक दे दे। पहली बात तो ये कि हमारे यहाँ जाहिलियत है, मैं इसको बार बार बोल रहा हूँ ये बात, कि लोगों को ये पता नहीं होता है कि बीवी को अलग करने के लिए तीन तलाकें देना जरूरी नहीं है। एक तलाक में भी बीवी को अलग किया जा सकता है। आपने एक तलाक दी थी हालत तोहर में जिसमें आपने बिस्तरी नहीं की थी, तीन है इसकी इद्दत गुजर गई तो औरत आपकी बीवी नहीं रह जाएगी, वो अपना निकाह कर सकती है। आप तो ऐसे भी निकाह कर ही सकते थे, वो आपकी बीवी नहीं रहेगी आपके निकाह में, तो तीन तलाकें देना जरूरी नहीं है। पर क्योंकि लोगों को इल्म नहीं होता है तो मसला ये होता है कि लोग आकर के जो है वो तीन तलाकें एक साथ दाग देते हैं और उसके बाद उलमा से जाकर के फतवे लेते हैं। तो पहली बात तो ये समझ लीजिए कि तीन तलाक देना हराम है, एक मजलिस में तीन तलाक देना हराम है। अहले हदीस और हनफी उलमा का इस बारे में इख्तिलाफ नहीं है, शवाफी के यहाँ गालिबन जायज है, लेकिन अहनाफ के यहाँ और अहले हदीस के यहाँ इस पर कोई इख्तिलाफ नहीं है कि अगर कोई एक मजलिस में एक से ज्यादा तलाक देगा, एक बैठक में, एक बार में, एक तोहर के अंदर एक से ज्यादा तलाक देगा तो वो अल्लाह के यहाँ पे गुनहगार होगा। इसमें हनफी और अहले हदीस में कोई इख्तिलाफ नहीं है,
एक आदमी है, उसका गुस्सा हुआ, अपने बीवी से लड़ाई की उसने, और उसने कहा जाओ तुझको तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, या तुझे तलाक तलाक तलाक। हनाफ के यहाँ भी और अहले हदीस के यहाँ भी ऐसा आदमी गुनहगार है जो एक मजलिस में तीन तलाक देता है, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है। इख्तिलाफ किस बात में है? इख्तिलाफ इस बात में है कि ऐसी दी गई तीन तलाकें तीन मान ली जाएंगी या एक मानी जाएंगी। अहले हदीस कहते हैं, जो अहले हदीस उलमा का मौकिफ है कि भाई एक मजलिस में तीन तलाक दी थी तो वो तीन तलाकें शुमार, तीन तलाक दी थी तो वो एक ही तलाक शुमार होगी, आगे की जो तलाकें हैं वो लगू हैं, वो फजूल हैं, वो जायद हैं, तो वो तलाकें शुमार नहीं होंगी। अनाफ कहते हैं उसने गलती तो की, लेकिन क्योंकि उसने एक बार में तीन तलाक बोल दी तो वो तीन तलाक तीन काउंट की जाएगी, अब ये औरत उसके लिए हमेशा के लिए हराम हो गई। एक तो भाई तीन तलाक होती जो अलग अलग पीरियड में दी जाती है, वो मैंने बता दी। एक मजलिस में अगर तीन तलाक दी है तो वो एक शुमार होगी, तीन शुमार नहीं होगी, अहले हदीस उलमा का मौकिफ है। और अहनाफ कहते हैं अगर एक मजलिस में तीन तलाक दे दी, तीन तलाक की नीयत से, ये भी याद रखना चाहिए। अहनाफ में बहुत बड़ी तादाद में ऐसे उलमा है जो ये कहते हैं अगर तीन तलाक ताकीद के लिए दी है, यानी एक तलाक दी और फिर उसको कन्फर्म करने के लिए दो बार तलाक बोल दिया, तो बेशतर जो हनफी उलमा है वो कहते हैं कि ऐसी तलाक एक ही शुमार होगी। लेकिन अगर किसी ने तीन ये सोच करके दिया है कि मैं तीन तलाकें अलग अलग दे रहा हूं, तो हनफी उलमा बड़ी तादाद में, हनफी मसलक भी यही है कि ऐसी तीन तलाकें तीन शुमार हो जाएंगी, अब उसके पास रुजू का कोई चांस नहीं बचेगा। हम ये कहते हैं कि ऐसा नहीं है। अगर एक मजलिस में तीन तलाक दी, पहले तो गुनहगार होगा, और दूसरा ये कि पहली तलाक तो क्योंकि उसने सही टाइम पे दी तो पहली तलाक काउंट हो जाएगी, उसके बाद जो दो तलाकें हैं उसने सही टाइम पे नहीं दी हैं तो वो तलाकें काउंट नहीं होंगी। और एक मजलिस की तीन तलाक को एक शुमार करने की सबसे बड़ी दलील है अत तलाक को मरतबतान, तलाक दो मरतबा में। अब जाहिर सी बात है इस आदमी ने दो मरतबा में तलाक नहीं दी, एक मरतबा में तलाक दी ना, एक मरतबा में अगर 100 भी तलाक दे दी तो मरतबा तो एक ही है, एक ही बार में उसने तलाक दी थी। अल्लाह ताला फरमा रहे कि दो बार तलाक देनी है अलग अलग, तब वो दो काउंट होंगी, यानी एक बार में अगर कोई तलाक दे दे तो वो काउंट नहीं होगी। तो हमारा हम जो है वो एक इकट्ठी दी गई तीन तलाकों को एक ही शुमार करते हैं। उसकी क्या क्या दलील हमारे पास है? पहली दलील यही है अत तलाको मर्रतान, तलाक दो मरतबा में है। दो मरतबा का मतलब क्या होता है? मर्रतुन बाद मर्रतीन, एक मरतबा दिया और उसके बाद दूसरी मरतबा दिया तब ये दो तलाकें होंगी। यहां पर उसने एक मरतबा में ही दो तलाकें दी थी तो दो मरतबा हुआ ही नहीं, ये तो एक ही मरतबा हुआ। तो एक मरतबा में अगर 100 तलाकें भी दे दे तो एक ही मरतबा हुआ, दूसरा मरतबा आया ही नहीं, लिहाजा ये तलाक नहीं होगी। क्योंकि मर्रा जिसको मरतबा कहते हैं, इनमें आपस में वक्फा होना चाहिए, फासला होना चाहिए, दो तलाकों के दरमियान में फासला होना चाहिए। अगर ये फासला नहीं होगा तो वो मर्रतान नहीं हुआ, वो मर्रा हुआ, एक ही मरतबा हुआ, दो मरतबा नहीं हुआ, एक ही मरतबा हुआ। और उसकी दलील एक सूरत नूर की आयत है, अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लदीना लम यबलुगुल हुलम मिनकुम थलाथ मर्रात, इजाजत लेने की बात है कि तीन मरतबा में इंसान जो है वो अपने घर में दाखिल होने से पहले इजाजत ले ले, फजर से पहले, दोपहर में जो कपड़ा उतारने का वक्त होता है, ईशा की नमाज के बाद। यानी ये तीन मरतबा, इनको मर्रात कहा गया और इनमें वक्फा है ना, यानी तीन वक्त में घर में दाखिल होने से पहले इजाजत लेनी चाहिए। फजर से पहले आ रहे हैं तो रात का वक्त है, अभी फजर हुई, अभी किसी भी हालत में हो सकता है, फजर से पहले इजाजत लेके आना है बच्चों को, और दोपहर में जो कैलूला का वक्त होता है उसमें इजाजत लेके जाना है, और ईशा की नमाज के बाद भी घर में दाखिल हो रहे हैं तो इजाजत लेकर के दाखिल होना है। तो ये तीन मर्रात हैं, कुरान मजीद में इनको तीन मर्रात, सलासा मर्रात कहा गया है, और तीनों के दरमियान में वक्फा है। तो पता ये चला कि मर्रतन, एक मर्रा और दूसरे मर्रा के बीच में वक्फा होना चाहिए, वरना वो मर्रता नहीं शुमार नहीं होगा, उसको दो मर्रता, दो मर्तबा नहीं कहेंगे। तो पहली दलील तो ये कि अगर एक मरतबा में ही तीन तलाक दे दी तो एक ही मरतबा में हुआ, कुरान मजीद कहता है कि दो मरतबा उसको रुजू का हासिल है। दूसरी बहुत सरीह दलील सही मुस्लिम की रिवायत है, फरमाते हैं कानत तलाक को, हजरत इब्ने अब्बास की रिवायत है, फरमाते हैं कानत तलाक अला अहदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबी बकर व सनतैन मिन खिलाफत उमर तलाक सलास वाहिदा, अल्लाह के रसूल के जमाने में। अब ये बिल्कुल सही रिवायत है, सही मुस्लिम की रिवायत है, जाहिर सी बात है इसकी सेहत पे कोई बात ही नहीं की जा सकती है। हाँ, कि अल्लाह के नबी के जमाने में, हजरत अबू बकर के जमाने में और हजरत उमर की खिलाफत के दो सालों तक के तलाकुस्सलास वाहिदा, तीन तलाकों को एक ही शुमार किया जाता था। फकाल उमर इब्नुल खत्ताब, तो हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने कहा इन नासा कद इस्ताजलु फी अम्रिन कद कानत लहुम फीही अनातुन फलो अम्रीनाहु अलैहिम फमजाहु अलैहिम। हजरत उमर ने जब ये देखा कि लोग बहुत ज्यादा तीन तलाक एक साथ देने लगे तो उन्होंने कहा लोग ऐसी चीज में जल्दी कर रहे हैं जिसमें अल्लाह ने उनके लिए मोहलत रखी थी, उनको सहूलत दी गई थी, तो अब क्योंकि लोग मान नहीं रहे
तो अब हम सजा ये देंगे कि अगर अब किसी ने एक बार में तीन तलाक प्रोनाउंस किया तो हम उसकी तीन को तीन मान लेंगे और औरत को उससे जुदा कर देंगे और उसके तलाक को बाइन मान लेंगे। अब यहाँ असल जो हमारा इस्तेदलाल है वो ये है कि भाई अल्लाह के रसूल के जमाने में शरीयत नाजिली हुई, शरीयत अल्लाह के रसूल पे नाजिली हुई, और अल्लाह के रसूल के जमाने में और हजरत अबू बकर के जमाने तक के, हजरत उमर की खिलाफत के 2 साल तक के एक मजलिस में दी गई तीन तलाक एक शुमार होती थी। ये अल्फाज इतने वाजे हैं कि इसमें किसी भी तरह की तावील की कोई गुंजाइश बाकी नहीं है कि अगर अल्लाह के नबी के जमाने में कोई आदमी एक साथ तीन तलाक देता था तो वो तीन नहीं शुमार होती थी, वाहिदा सरी अल्फाज हैं कि वो एक शुमार होती थी। फिर क्या हो गया, हजरत उमर ने ये देखा कि अब क्योंकि एक ही शुमार हो रही है तो लोग ये हराम काम करने लगे, जिसकी भी मर्जी में आ रहा है एक साथ तीन तलाक दे दे रहा है, और क्योंकि ये एक जुर्म है, मैंने बताया कि शरीयत में ये हलाल नहीं है, हजरत उमर ने इसको होते हुए देखा तो हजरत उमर ने फतवा नहीं दिया। देखिए इस पूरे हदीस के अल्फाज में कहीं ये नहीं कि हजरत उमर ने कहा कि शरीयत में तीन तलाक एक है, उन्होंने ये माना इन्ना नासा कद इस्ताजलू फी अम्रिन कानत लहुम फीही अनातुन, कि अल्लाह ताला ने जिस मामले में मोहलत दी थी लोग उसमें जल्दी कर रहे हैं, मतलब हजरत उमर भी ये मान रहे हैं कि इसमें मोहलत शरीयत ने दी है, तीन तलाकें अलग अलग होंगी तब वो मानी जाएंगी। फलो अमजैना हुआ अली, इन्होंने कहा क्यों ना हम खुदरा, जब लोगों को इतनी जल्दी है तो अब हम अगर कोई देगा तीन तलाक तो सजा के तौर पे हम उस पर नाफिज कर देंगे तीन तलाक। फमजा हुआ अली, तो हजरत उमर ने उस पर नाफिज कर दिया और कहा कि अब कोई तीन देगा तो हम उसको तीन मानेंगे एक नहीं मानेंगे। हजरत उमर का ये फैसला जो है ना वो कोई फतवा नहीं था, उन्होंने ये कही नहीं कहा कि शरीयत में तीन तलाक तीन शुमार होती है, उन्होंने कहा हम इसको जारी कर रहे हैं। बाद मरतबा होता है ना कि शरीयत का कोई हुक्म अलग होता है लेकिन हाकिम जो है वो किसी मसलहत की वजह से या ताजीर के तौर पे सजा के तौर पे कोई चीज नाफिज कर देता है, ये हकीम के इख्तियारात में से होता है। इसकी एक बहुत मशहूर मिसाल और बहुत समझने वाली मिसाल मैं ये देता हूं, जैसे सऊदी अरब में हज के मामले में जब ये देखा गया कि भाई बहुत कसीर तादाद में लोग हज करने आ रहे हैं और अगर हर साल हज करने वालों के लिए इजाजत दे दी जाए कि वो आकर के हज करके जाएं तो बहुत सारे मसाइल खड़े हो सकते हैं, तो हुकूमत की तरफ से एक हुक्मनामा ये जारी हो गया कि भाई कोई जो एक बार हज कर लेगा 5 साल तक उसको हज की इजाजत नहीं दी जाएगी, 5 साल तक उसको हज का वीजा इशू नहीं किया जाएगा। अब सवाल ये पैदा होता है क्या सऊदी हुकूमत का ये फतवा है कि एक साल हज करने के बाद अगले 4 साल तक हज करना हराम है, पर वक्ती मसलहतों को देखते हुए हुकूमत ने यह तय कर दिया कि अब एक बार जो हज कर लेगा 4 साल उसको हज की इजाजत नहीं दी जाएगी ताकि दूसरे नए लोगों को ज्यादा मौका मिले, वरना पैसे वाले हर साल हज करेंगे और बहुत सारे जो नए हुज्जाज हैं उनको मौका नहीं मिलेगा। तो ये जो फैसला है हुकूमत का, ये हुकूमत का एक वक्ती मसलहतों के तहत एक फैसला है, इसका शरीयत के हुक्म से कोई लेना देना नहीं, शरीयत का हुक्म तो यही है अगर आदमी बार बार हज करना चाहे उसको इजाजत है वो बार बार हज करे। तो ऐसे ही हजरत उमर का जो फैसला था तीन को तीन नाफिज करने का वो कोई शरीय हुक्म नहीं था ना, उन्होंने कहीं इस पूरी जो टेक्स्ट है वो आपके सामने इसलिए मैंने उसका तर्जुमा भी रख दिया, इसमें कहीं पर भी हजरत उमर ने ये नहीं कहा कि शरीयत में तीन तीन शुमार होती है, उन्होंने तो कहा कि शरीयत में इसके लिए मोहलत थी लेकिन क्योंकि लोग बहुत जल्दी कर रहे हैं और ये गलत काम कर रहे हैं एक मजलिस में तीन तीन तलाकें दे रहे हैं तो फरमाया अब हम उन पर नाफिज कर देंगे। तो ये दूसरी हमारी दलील है। तीसरी दलील जो बहुत मशहूर रिवायत है इस मामले में, हजरत रुकाना, इसको हदीस रुकाना के नाम से जाना जाता है और ये मुस्तद अहमद की रिवायत है, शेख अहमद शाकिर ने इसकी सनद को सही कहा है, वो फरमाते हैं इब्ने अब्बास, इब्ने अब्बास से रिवायत है, तल्लका रुकाना था इब्न अब्द अजीद अखु बनिल मुत्तलिब इमरातहु सलासन फी मजलिसिन वाहिदिन। रुकाना जो कि अपने अब्दे यजीद के बेटे हैं और बनुल मुत्तलिब के भाई हैं, उन्होंने अपनी बीवी को तीन तलाकें दे दी, तल्लका सलासन तीन तलाकें दे दी, किस तरह तीन तलाकें दी, फी मजलिसिन वाहिद एक ही मजलिस में एक ही सिटिंग में, फहाजीना अलैही हुज्नन शदीदा तो उसको उनको इस पर बहुत गम हुआ, काला वो कहते हैं फसअलहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल ने उनसे पूछा कई फतल्लक्तहा तुमने कैसे अपनी बीवी को तलाक दी, काला तल्लक्तुहा सलासन तो हजरत रुकाना ने कहा मैंने उसको तीन तलाक दे दी, काला फकाला फी मजलिसिन वाहिद सहाबी कहते हैं अल्लाह के रसूल ने मुझसे पूछा क्या एक ही सेटिंग में एक ही मरतबा में तीन तलाक दे दी है, काला नाम तो हजरत रुकाने ने कहा हाँ, काला फइन्नमा तिल्का वाहिदा कि अब तो ये फिर अगर तुमने एक ही मजलिस में दी है तो ये सिर्फ एक तलाक है, यानी ये बिल्कुल सही अल्फाज इस बारे में मौजूद है कि अगर तुमने एक मजलिस में ये तलाक दी है तो
ये तीन तलाक नहीं है बल्कि ये क्या है, ये एक ही तलाक है। इन्नमा तिलका वाहिदा, ये तीन तलाकें जो तुमने दी हैं ये एक ही तलाक है। फर्जिहा इनशीत, तो अगर तुम वापस, फर्जिहा इनशीत, तो अगर तुम उसको वापस अपने निकाह में लाना चाहते हो तो रुजू कर लो। काला फरजाहा, तो हजरत इब्ने अब्बास कहते हैं कि उन्होंने उससे रुजू कर लिया। अब ये अल्फाज भी जो सरीह दलील है हजरत रुकाना की, और इसकी सनद पे एक लंबी जो है बहस है, उसका हमारे पास मौका नहीं है। अलबत्ता उसूली तौर पे बताना चाहते हैं कि मिस्र के जो बहुत मशहूर मौकीक हैं शेख अहमद शाकिर, उन्होंने कहा इसनाद हो सही, किसकी इसनाद सही है, और शेख अलवानी ने भी गालिबन इसकी रिवायत को सही करार दिया है। तो बहरहाल ये भी बहुत वाजह तौर पर इस बात की दलील है कि एक मजलिस में दी गई तीन तलाक, एक तो हमारे पास मुस्लिम की रिवायत है कि ये तीन तलाक एक शुमार होती थी, दूसरा मुस्नद अहमद की रिवायत है जिसमें वाकईतन अल्लाह के रसूल के पास ये फैसला आया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको एक तलाक शुमार किया। तो इन सारी दलीलों से ये बात पता चलती है कि एक मजलिस में दी गई तीन तलाकें एक ही शुमार होंगी। और भी कुछ बातें आए तो कि मैं वो देख लें, इसके अलावा भी बहुत सारी दलीलें हैं भाई। उसूली तौर पर ये बात समझ में आनी चाहिए कि शरीयत ये चाहती है कि आदमी को तलाक देने के बाद मोहलत मिले वापस करने की, रुजू लेने की। वरना आप देखिए जो जिहार होता था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, जिसमें आदमी अपनी बीवी से कहता था तो मेरी माँ की पीठ की तरह से, उसको शरीयत ने क्यों हराम किया? क्योंकि वहां एक मरतबा में ही आदमी अपनी बीवी को अपने निकाह से खारिज कर देता था। तो शरीयत ये नहीं चाहती कि आदमी इस तरह से निकाह से अपनी बीवी को निकाल दे कि उसको कोई मोहलत ना मिले। शरीयत चाहती है कि आदमी को मोहलत दी जाए, उसको रुजू का मौका दिया जाए। तो अगर तीन तलाक को तीन मान लिया जाए, तो आप देखिए कि अक्सर मसाइल में शौहर एक तलाक देता ही नहीं है, वो तीन ही तलाक दे रहा होता है। तो ऐसा अगर उसको तीन को तीन मान लिया जाए, भाई जो उसूल होते हैं, जाब्ते होते हैं, हर चीज का एक वक्त मुतय्यन होता है ना, तो अल्लाह ने तलाक का भी एक वक्त मुतय्यन किया कि तलाक का तरीका क्या है। कोई चीज अगर अपने वक्त के अलावा में किया जाए तो वैलिड नहीं होना चाहिए ना। मसलन अल्लाह ने जोहर का एक वक्त मुतय्यन किया है, फजर का एक वक्त मुतय्यन किया है, मगरिब का एक वक्त मुतय्यन किया है। अब कोई आदमी बोले कि मैं फजर के वक्त में ही फजर भी पढ़ लूंगा, जोहर भी पढ़ लूंगा, असर भी पढ़ लूंगा, मगरिब भी पढ़ लूंगा, इशा भी पढ़ लूंगा, तो भाई फजर तो उसकी वैलिड मानी जाएगी, फजर उसने अपने टाइम पर पढ़ी, पर जोहर है, असर है, मगरिब है, इशा है, ये वैलिड नहीं मानी जाएगी ना, क्योंकि वो उसने अपने वक्त में नहीं पढ़ी है, अपने वक्त के अलावा में पढ़ी है। तो अपने वक्त के अलावा में अगर कोई नमाज पढ़ रहा है तो उसकी नमाज वैलिड नहीं है। तो जैसे नमाज का वक्त है, वैसे तलाक का भी वक्त है, और वो वक्त क्या है? एक तलाक नहीं, अभी वो आपकी बीवी है लेकिन वो मुतल्लका भी है, उसको तलाक दे चुके हैं। जो औरत अभी मुतल्लका है, आपने रुजू नहीं किया, उसको आप तलाक कैसे दे सकते हैं? अभी तो ऑलरेडी मुतल्लका है ना, तलाक का प्रोसीजर चल ही रहा है। तो जब एक तलाक दे चुके हैं और अभी आपके निकाह में दरार आ चुकी है और वो मुतल्लका है, तो बगैर रुजू किए आप दूसरा तलाक दे रहे, तो दूसरे तलाक की कोई कोई माने समझ में नहीं आते, आपको अलग करना है ना। तो एक तलाक के बाद ये भी उसका इद्दत खत्म होगी, वो अलग हो जाएगी। तो जब आप तलाक दे चुके हैं और इद्दत में है वो, तो और एक तलाक देने का कोई मतलब ही समझ में नहीं आता है कि क्यों आप तलाक दे रहे हैं एक और। अभी तो आपने तलाक दे दी है, अगर नहीं रखना है तो आप वो रुजू ना करें, और तीन है इसके बाद तो वैसे आपकी बीवी नहीं रह जाएगी। तो दूसरी और तीसरी तलाक अपने वक्त के अलावा में दी जा रही है, इसलिए वो काबिले कबूल नहीं है। और यही बात समझ में आती है, और शरीयत की मिजाज को, शरीयत के मकासिद को अगर कोई समझे तो वो समझ सकता है कि एक वक्त में दी गई तीन तलाक, और यही फैसला बड़ी तादाद में उलमा कर रहा है। ठीक है, जमहूर उलमा आमतौर पे तीन तलाक के तीन होने के कायल है, क्योंकि हजरत उमर के बाद से वही मसला चलता रहा। लेकिन एक बड़ी तादाद जो है वो हर जमाने में उलमा की, मुहदिसीन की, फुखा की ऐसी रही है जो एक मजलिस की तीन तलाक को एक ही शुमार करते हैं। इस जमाने में हिंदुस्तान के अलावा जो दूसरे मुस्लिम ममालिक हैं, बेशतर ममालिक में एक मजलिस की तीन तलाक को एक ही माना जाता है। सऊदी अरब है, मिस्र है, और बहुत सारे जो मुस्लिम ममालिक हैं वहां एक मजलिस की तीन तलाक को एक ही माना जाता है। शेख सलाउद्दीन यूसुफ की बड़ी अच्छी किताब है अब तलाक का मसला, उसमें बहुत सारे मसाइल होते हैं, सारे मसाइल तो जिक्र नहीं किए जा सकते। तो अगर इस मसले पे आप बहुत तफसील से पढ़ना चाहते हैं तो शेख सलाउद्दीन की किताब तलाक के मसले पे, सलाउद्दीन यूसुफ, इन्होंने आसुल बयान लिखी है, उनकी बड़ी अच्छी किताब है, उसका मुताला एक बार करना चाहिए। और मैं ये भी कहूंगा कि हमारे माशरे में अभी इंशाल्लाह एक बात आएगी, हालांकि मेरे पास वो खत्म हो गया है, बहुत बड़ी तादाद में इस तरह के बदमिजाज शरीर लोग मौजूद हैं जो तीन तलाक को अपनी हवस पूरा करने का जरिया बनाते हैं, और कहीं तीन तलाक होती है तो बोलते हैं अब ये औरत हम आपके लिए हलाल नहीं रह गई है, अब इसको हलाल करना है तो हमारे पास भेजो, हम शादी करके उससे हम बिस्तरी करेंगे, फिर वो आपके लिए हलाल होगी। ऐसे लोगों से होशियार रहें, कोई तीन तलाक का मसला है आप हमारे पास भेजिए, सेंटर पे भेजिए, हम फतवे देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बल्कि बेशतर जो दारुल इफ्ता है हदीसों के, वहां पे 80% तो तलाकी के मसाइल पे फतवे आते हैं। तो ऐसे लोगों को हम बिठाते हैं, समझाते हैं, उनकी
काउंसलिंग भी करते हैं और उनको शरीय हुक्म भी बताते हैं कि एक मजलिस में दी गई तीन तलाक एक नहीं शुमार होती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं जाती तौर पर समझता हूँ कि क़यामत के दिन कोई बहुत ज्यादा नेकियां तो हमने नहीं की है, पर अल्लाह की हुजूर में इंशाअल्लाह ताला ऐसे बहुत सारे फतवे हम पेश करेंगे कि अल्लाह ताला तेरे इन बंदियों को हमने फतवे दे करके हलाला जैसे बदकारी से बचा लिया। और आपकी भी जिम्मेदारी होनी चाहिए कि अगर कहीं तीन तलाक का कोई मसला आप सुन रहे हैं और देख रहे हैं कोई मौलवी हलाला के लिए बोल रहे हैं, तो फौरी तौर पर उस बंदे को पकड़िए, उसको किसी सेंटर पे लेके आइए, यहाँ इस्लामिक इंफॉर्मेशन सेंटर पे लेके आइए। मैं सुबह जमीत अहलेदीस मुंबई में ऑफिस पर बैठता हूँ असर से लेकर के 7:30-8 बजे तक के, वहां पर आइए। हम ऐसे लोगों की काउंसलिंग भी करते हैं, उनको सही फतवा भी देते हैं, अपने माशरे की समाज की कौम की बच्चियों को तलाक की गंदगी से बचाना ये हमारी जो है हलाला की गंदगी से बचाना ये हमारी जिम्मेदारी है। बहरहाल तो ये तलाक और खुला के कुछ मसाइल थे, कुछ चीजें और इसमें अहम है ऐसे मैं चाहता हूँ कि उसको आप देखें। एक बात तो आप ये देखें कि शरीयत ने जो है ना अल्लाह ने फरमाया तलाक दो मरतबा में, फिर या तो अच्छे से रखना है या अच्छे से छोड़ देना है। तो अल्लाह ने इमसाक का जिक्र पहले किया, तस्रीह का जिक्र बाद में किया। इमसाक का मतलब होता है रखना और तस्रीह का मतलब होता है छोड़ देना। तो शरीयत गोया कि ये चाहती है कि कोशिश करो कि रख लो, कोई शरीयत तलाक नहीं चाहती। इसलिए अल्लाह ने ये नहीं कहा तस्रीहुम बेहसानिन और इमसाकुम बिमारूफ, अल्लाह ने पहले रखने का हुक्म दिया है कि कोशिश करो कि किसी तरह से रख लो। तो इमसाक को तस्रीह पर से पहले लाने से एक हम इस्तेदलाल ये कर सकते हैं कि शरीयत ये चाहती है कि अगर ऐसा कोई मामला हो तो जो है आप कोशिश ये करें कि रिश्ता टूटने ना पाए, रिश्ता बच जाए, शरीयत का उमूमी मामला ये है। अच्छा, मैंने ये कहा था कि शौहर जो है वो महर में से कुछ भी वापस नहीं ले सकता, सिर्फ दो सूरतें जिसमें महर में से कुछ वापस ले सकता है। पहली सूरत तो मैंने बताई कि खुला की सूरत में वो महर में से कुछ वापस ले सकता है। दूसरी सूरत क्या है, अगर आदमी ने तलाक दिया और दुखूल और खलवत से पहले, यानी अभी उसकी विदाई नहीं हुई है, औरत से वो अकेले में मिला नहीं और उसने तलाक दे दी है, तो ऐसी सूरत में दिए हुए महर में से आधा वो वापस ले सकता है। यानी मान लीजिए निकाह हुआ, निकाह के वक्त उसने महर दे दी पूरी, अब विदाई नहीं हुई थी, औरत और मर्द अकेले आपस में मिले नहीं थे, खलवत कहीं पर नहीं हुआ, और मिलने से पहले ही शोहर ने तलाक दे दिया, तो ऐसी सूरत में क्या कर सकते हैं, ऐसी सूरत में निस्फे महर वो वापस ले सकता है। क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया वइन तल्लक्तुमुहुन्ना मिन क़ब्ली अन तमस्सुहुन्ना वक़द फ़रज़्तुम लहुन्ना फ़रीज़ा फ़निस्फ़ु मा फ़रज़्तुम, कि अगर तुमने किसी औरत को तलाक दे दी उसको छूने से पहले, यानी अभी खलवत नहीं हुई है, और तुमने उसके लिए महर मुतय्यन कर दी थी, फ़निस्फ़ु मा फ़रज़्तुम, तो जितना महर तुमने दी थी उसका आधा लड़की का हक बनता है, तो आधी महर आप वापस ले सकते हैं अगर आपने विदाई से पहले तलाक दे दिया है। तो इसी तरह से उल्मा जो है वो उन्होंने एक बात ये भी कही है कि अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, फइन खा, आयत देख लेते हैं कि इल्ला अन यखाफा अल्ला युकीमा हुदूद अल्लाह, कि अगर इस बात का डर हो कि अल्लाह की हदों को कायम नहीं रखा जा सकता है तो औरत फिदिया लेकर के खुला ले सकती है। इससे बाज़ उल्मा ने इस्तेदलाल किया है कि अगर औरत को डर नहीं है, यानी वो इताअत कर सकती है और वो रह सकती है आदमी के निकाह में, ऐसी सूरत में उसके लिए खुला लेना जायज नहीं है। यानी अल्लाह ने फरमाया कि जब इस बात का डर हो कि अल्लाह की हदों को कायम नहीं रख पाएगी, शौहर की हकूक नहीं अदा कर पाएगी, तो ऐसी सूरत में ही उस पर इजाजत है कि वो खुला ले, और अगर उसको इस बात का खौफ नहीं है तो उसके लिए खुला लेना जायज नहीं है। और बाज रिवायतें भी इस तरह की पेश की हैं, जैसे एक रिवायत में आता है कि औरत अगर बगैर किसी वजह के खुला का मुतालबा करती है, तलाक का मुतालबा करती है, तो वो जन्नत की खुशबू नहीं सूंघेगी। अलबत्त इस रिवायत पे लंबा कलाम है और फीमा आलम ज्यादा बात ही मुनासिब लगती है शेख अल्बानी से जिसको सही कहा है, लेकिन मुहक्किकीन की राय में यही बात सही दुरुस्त लगती है कि ये हदीस ज़ईफ़ है जिसमें कि औरत बगैर किसी सबब के खुला तलब करे, तलाक तलब करे, तो वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगी। और उसूली बात यही है कि अगर शौहर साथ में नहीं रहना चाहता है तो वो तलाक दे सकता है। औरत अगर साथ में नहीं रहना चाहती किसी भी वजह से, जैसे मान लीजिए औरत को बाज मरतबा खूबसूरती ही पसंद, यानी वो जो खुला का मसला लगने के जमाने में पेश आया उसमें साहबिया कहती हैं कि अगर 10 लोग आ रहे होते हैं तो 10 में सबसे बदसूरत मुझको अपने शौहर ही लगते हैं, तो बाज मरतबा बदसूरती की वजह से ही वो खुला लेना चाहती है। बाज मरतबा कोई डोमेस्टिक वायलेंस है, शौहर मारते, इस वजह से भी खुला लेना चाहती है। तो कोई भी वजह हो, अगर किसी भी वजह से वो अपने शौहर के साथ नहीं रहती है तो वो खुला लेकर के जुदा हो सकती है। हाँ, अगर शौहर खुला नहीं दे रहा तो फिर उसके पास तीसरा ऑप्शन ये बचता है कि वो काजी के पास जाए, काजी के सामने अपना मामला रखे, काजी ये देखेगा कि ये औरत वाकईतन इतनी परेशान है कि नहीं परेशान है कि वो साथ में नहीं रह सकती है। अगर काजी को भी एहसास होगा कि वाकईतन ये औरत नहीं साथ में रह सकती है, ये इतनी ज्यादा परेशान है, हजरत उमर के बारे में एक रिवायत में आता है कि हजरत उमर ने जो है वो एक औरत को
ने आकर के कहा कि मैं अपने शौहर से बहुत टॉर्चर करता है, मुझे मैं नहीं पसंद करती उसके साथ रहना, मुझे बहुत भारी पड़ता है, तो मुझे खुला मुझे निकाफस कराना है अपना। तो हजरत उमर ने उस औरत को एक रात के लिए, वो जहाँ कूड़े फेंके जाते थे कूड़ेदान, उस घर में बंद करवा दिया, कहा इसको लेके जाकर बंद कर दो। और वहां उसको बंद कर दिया गया। और सुबह जब वो निकली तो उसने बोला कि मैं कितनी दिनों के बाद, मुझे ऐसा लगता है कि जिंदगी में इससे ज्यादा राहत वाली और कोई रात मुझ पर नहीं गुजरी। यानी एक रात शौहर से जो दूर थी, उसने कहा कि ये मेरी सबसे ज्यादा राहत वाली रात थी, गरचे मैं कचड़े के घर के अंदर रही हूँ रात भर। तो जैसे तुम्हारे को एहसास हुआ कि वाकईतन ये अपने शौहर को पसंद नहीं करती है, और फिर उन्होंने वो निकाह फस कर दिया। तो अगर वाकईतन औरत, बाज मरतबा तो ऐसा होता है जज्बाती तौर पे औरत नहीं साथ रहना चाहती, छोटे छोटे मसाइल हैं, तो काजी समझाएगा। लेकिन काजी को अगर ये लग रहा है कि वाकईतन प्रॉब्लम बड़ा है और ये औरत नहीं रह सकती उसके साथ में, तो काजी निकाह फस कर देगा, अगरचे शौहर खुला देने के लिए तैयार ना हो। लेकिन औरत अपने तौर पर अलग नहीं हो सकती, या तो वो शौहर से खुला तलब करेगी या तो वो काजी से कहेगी निकाह फस करो। ऐसे ही अपनी मर्जी से तलाक देकर के खुला देकर के वो अलग नहीं हो सकती है। तो इसमें तलाक के कुछ मसाइल इस आयत के अंदर बयान हुए। आगे की जो आयत है उसमें भी जो है वो तलाक ही से मुतालिक कुछ मसाइल बयान हुए। खासतौर पे जो मुरव्वजा हलाला है उसका इस्तेदलाल इसी आयत से किया जाता है, जिसको इंशाल्लाह ताला अगले दर्स में हम अच्छे से देखेंगे। अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह ताला हम सबको कुरान मजीद समझने वाला, पढ़ने वाला और कुरान मजीद पर अमल करने वाला बनाए। अल्लाह ताला हम सबको दीन का सही फहम अता फरमाए। सुभान अल्लाह बिहम्दी। अगले दर्स में भी वक्त पर आइए और कोशिश करिए कि आपके साथ और दूसरे लोगों को भी साथ में ले आइए। जब भी आपको लिंक मिले तफसीर की इस क्लास की, तो कोशिश करिए कि जितने ग्रुप्स आपके पास हैं, फैमिली ग्रुप हैं, दोस्तों के ग्रुप हैं या दीनी ग्रुप हैं, उन ग्रुप्स में लिंक शेयर कर दिया करें, ताकि दूसरे भी लोग ज्यादा से ज्यादा इस तफसीर कुरान की मजलिस से इस्तेफादा कर सकें। सुभान अल्लाह बिहम्दी, सुभान अल्लाह बिहम्दी, अशहदु अल्ला इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।